Shita, yes, now sir. we'll start. Yes, sir. We are live now. Should I start? Yes, sir. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Sure. Okay. Good morning to one and all present here. Government General Degree College, Manbazar 2, is delighted to organize an 8-day ICPR-sponsored online workshop on Tarka Samraha of Anam Bhatta. This workshop is small yet dedicated attempt to explore the full text with the help of the different eminent scholars of Indian philosophy across the country. Today we have with us distinguished guests from far and wide to grace this event and enlighten us with their knowledge and experience. We hope that their honest endeavor will give a fresh light. Our college is a newly established institution situated in the interiors of Purulia, which is considered as one of the remotest districts in West Bengal. The philosophy department in the college itself is just 2 years old, yet it is actively involved in teaching and research practices. Over the span of 2 years, the department has been actively involved in organizing a national seminar and both national and international webinars. Throughout these endeavors, we have been privileged enough to have the support and guidance from the Indian Council of Philosophical Research with us. Today is one such privileged day as we are beginning our 8-day online workshop. On this special occasion, we have with us Professor Ramesh Chandra Sinha, Chairman, Indian Council of Philosophical Research, New Delhi, and Professor Sachidananda Mishra from the Department of Philosophy and Religion, Banaras Hindu University, who is also the Member Secretary of Indian Council of Philosophical Research, New Delhi. On behalf of the faculty members and the seminar committee of the Government General Degree College, Manbazar 2, I would like to thank both of our distinguished guests for gracing this online workshop. As the saying goes, well begun is half done. Let us commence our 8-day long journey with the chanting of the auspicious Mangalacharya by Mr. Bishwajit Chakravarti, assistant teacher in Sanskrit, Shanti Devavasha, Shiksha Niketan. I would now like to welcome Mr. Bishwajit Chakravarti, Shanti Devavasha Shiksha Niketan to come forward and chant the auspicious Mangalacharya. Thank you. I'm starting now. Can I start now? Yes, start. Yes, please. Can I? Tarihi Om Namo Namaha Yadine Sharma विद्वद्नेभ्य श्रोतिगभ्यश्च नमो अद्य अन्तर्जालमध्ये अनुष्ठेयशालायां मङ्गलाचरणं करणाय आगत्य आनन्दम् अनुभवामि. अद्य मया शुक्लयजुर्वेदीयमाध्यन्दिनीशाखायाः मङ्गलाचरणं प्रस्तूयते. हरिः ॐ गणानान्त्वा गपतिगो हवामहे प्रियानान्वा प्रियपतिगो हवामहे निधिनान्त्वा निधिपतिगो हवामहे वशो मम आहमजानि गर्भधमा वामाजाशि गर्भधम्म. हरिः ओम भद्रं कर्णेभिः श्रेणुयाम देवा भद्रं पश्येमाक्षभिर्ययत्राः स्थिरैरङ्गैस्तुष्टो वाम् मुषस्तनोर्व्याशेमहि देवहितं यदायुः शतमिन्नो शरदो अन्तिदेवा यतरानश्चकराजरसन् तनूनाम् पुत्रारो यत्र पितरो भवन्ति मानो
मध्यारिरेखता युर्गन्तो आदितिर्द्योदितिरन्तरिक्षादितिर्माताशिता शपुत्रः विश्वेवा आदितिः पञ्चजना आदितिर्जातमादितिर्जनित्वम् द्योः शान्तिरन्तरिक्षो शान्तिः पृथिवी शान्तिरापः शान्तिरोखधयः शान्तिः वनस्पतयः शान्तिर्विश्वेदेवाः शान्तिर्ब्रह्म शान्तिः वग्गुहान्तिः शान्तिरेव शान्तिः क्षामा शान्तिरेधि यतो यतः शमीहाशे ततो नो अभयं कुरु शन्नाः कुरुप्रजाभ्यो भन्नः पशुभ्यः विश्वानि देवद्वितर्दुरिता निपराशुव जद्वदरन्तन्न आशुव हरिः ओम् मधुपातरितायते मधुक्षरन्ति सिन्धवः माधुवीर्णः शन्तोखधीः मधुनकतमुतोषो मधुमत्पार्थे भग्गो राजः मायोरस्तु पिता मधुमान्नो वनस्पतिर्मधुमाम् अस्तु सूर्यः माधुवीर्गावो भवन्तु नः हरिः ॐ ॐ शङ्कराचार्यवर्यो ब्रह्मानन्दप्रदायकः अज्ञातिमिरादित्य सुज्ञानाम्बुधिचन्द्रमा हरिः ॐ ॐ नमो भगवते शङ्कराचार्याय नमः हरिः ॐ थैंक यू थैंक यू सर फॉर दिस वंडरफुल रेंडिशन आई वुड नाउ लाइक टू रिक्वेस्ट मिस्टर अनिरुद्ध चक्रवर्ती द कन्वीनर ऑफ द वर्कशॉप एंड द हेड ऑफ द फिलोसॉफी डिपार्टमेंट टू शेयर हिज थॉट्स ऑन द थीम ऑफ द वर्कशॉप Thank you, Pujoshita. Am I audible? Yes, you are audible. Okay. Yes. We are audible. Good morning, very good morning to all of you. At the very beginning, on behalf of the Department of Philosophy, Government General Degree College, Manbajar 2, Purulia, West Bengal, I heartily welcome the gracious presence of our respected chief guest, Professor Ramesh Chandra Sinha, Chairman, ICPR, Honorable Keynote Speaker, Professor Satchitananda Mishra, Member Secretary, ICPR, Officer in Charge of our institution, other dignitaries, my dear colleagues, and all the participants in an 8-day ICPR sponsored national online workshop on Tarko Sangraha of Annam Bhatto. We are extremely delighted and also fortunate enough having even the virtual presence of Professor Ramesh Chandra Sinha, Chairman, ICPR, and Professor Satchitananda Mishra, Member Secretary, ICPR. I express my heartfelt gratitude to them for their positive response to
to our request. Despite many difficulties, our department has continuously been organizing many academic activities like seminar, webinar, etc. These would not be possible unless Indian Council of Philosophical Research would not extend its support to our department. In this regard, I am very much thankful to ICPR for providing us with financial support to organize this workshop. Professor Saroj Kanti Kaur, Program Officer, ICPR, inspired me a lot. That's why, for the first time, our department dared to organize this type of long-term course. Thank you, sir. Thank you for your inspiration and support. I cannot but express my thankfulness to Mr. Biswajit Chakraborty, Assistant Teacher in Sanskrit, Shoti Devbhasha Shikha Niketan, Navadvip, for initiating this workshop with a holy Vedic chanting. I am really overwhelmed by it. Thank you, Mr. Chakraborty. The Department of Philosophy, Government General Degree College, Manbajar 2, has organized this workshop on Tarko Sangraha of Annam Bhatta to commemorate the birth anniversary of Adi Shankaracharya. Adi Shankaracharya Jayanti is celebrated every year by his devotees during the Shuklopokho Panchami Tithi of Boishakho. He was an iconic religious leader as well as a great philosopher. It is said that Adi Shankaracharya was born in a village named Kaladi in Kerala to a Brahmin family in 788 AD. He was well known to us for his doctrine of Advaita Vedanta. Since young age, Shankaracharya used to travel across the India on foot, spreading the message of the Vedas, and in each town he had philosophical discussion with scholars. At the time of Shankaracharya, Hinduism had lost its appeals because of the growing influence of Buddhism and Jainism. He traced the importance of Hindu religious scriptures, and his works helped in reviving Hinduism. It is believed that he conceived the idea of Charodham, which means four holy destination of God in the four direction in India: Badrinath, Rameshwaram, Puri, and Dwarka. He passed away only at the age of 32, but his teachings continued to inspire pupils across generation. He has authored 23 books, wherein he has explained the depth and concept of undivided Brahma. Apart from being a great philosopher, he was also a great poet, composed several devotional prayers in his lifespan. Adi Shankaracharya has also penned his opinion on his understanding of Upanishad, Bhagavad Gita, and Brahma Sutra. The heart of his philosophy of Advaita Vedanta or non-dualism was Tattvamasi, the famous phrase of Chandogya Upanishad. This perceives the self as an absolute reality or Brahma. He is also famous for the history of Maya, and change according to Shankaracharya is an illusion. So, in order to commemorate and give respect to him, the Government of India has declared 11th May, that is the birthday of Adi Shankaracharya, as National Philosopher's Day. Now, let me talk about the theme of this workshop. We have chosen Tarko Sangraha of Annam Bhatta as a topic of our workshop. We all know very well that Tarko Sangraha is the fundamental as well as foundational text in Sanskrit on the ancient Indian system of logic and reasoning. It is an introductory manual to introduce Nyaya Vaisheshika system of Indian philosophy. On one hand, it beautifully presents linguistic model of the universe, and on the other, it introduces the age-old Indian logic and epistemology in a very lucid yet profound language. So, as a text, Tarko Sangraha is taught compulsorily
in graduation and post-graduation level in different colleges and universities across India. In this regard, this workshop is another small yet dedicated attempt to explore the full text with the help of the different eminent scholars of Indian philosophy across country. As a convener of this workshop, I wholeheartedly cherish the hope that our eminent resource person will engage our minds into a fruitful discussion about Nyayavaisheshika system of Indian philosophy. During these 8 consecutive days, the workshop will prioritize on the close readings of the text Tarka Sangraha of Annambhatta. No great work can be done without teamwork. So, this workshop is a result of our teamwork, and as a captain of this team, officer in charge of our institution, Professor Abhijit Sarkar, always encourages us. So, I am thankful to him. I am very much thankful to Dr. Kollan Chatterjee, IQSE coordinator, as well as head of the Department of English, and Dr. Shobhnath Chaube, teacher council secretary and head of the Department of Chemistry, for their valuable suggestions and guidance. I am thankful to Dr. Saugata Mukhopadhyay and Ms. Ojoshita Sharma, organizing committee member, for their time-to-time help. I am also thankful to Dr. Dhiren Kumar Ruidas, assistant professor, Department of Geology, for his technical support. I extend my special thanks to Mr. Subhadip Mukherjee, joint coordinator of this workshop, for his constant cooperation. Last but not least, I am also thankful to all the members of organizing committee and other faculty members of our institution for their active participation and support. I wish every success of this webinar. Please stay with us throughout the workshop. And once again, I thank you. Thank you, everybody. Thank you, Sir Anirudh, for your enlightening words. I would now like to request Dr. Kalyan Chatterjee, coordinator of IQSE and English Department and head of the English Department, to deliver the welcome address. Good morning, everyone, ladies and gentlemen. Yet another seminar organized by the Philosophy Department of Philosophy of our college. Anirudh is organized one after another very good seminars, and looking at the list of dignitaries that are present today, I'm really awestruck. Are we really doing this? Are we really welcoming all these dignitaries into our college? Can't believe it. Why? I will share a few thoughts with you. Why I'm so surprised. You see, it's a college that is characterized by its remoteness. I don't know whether you can look at our college in the map or not, but I will share an experience with you. The college is relatively new. It was set up, say, 5 or 6 years ago. Many of us joined this college in transfer from other colleges, being employees of government service. And we tried to reach the college. There were very few buses. Some of the buses that ply on that route takes rarely 3 hours to reach there. If you have to change in between, then it takes even longer. It's a remote place, and it's very difficult to locate. So some say that you just reach the hillock there and look left and you find the college. It's like that. So when we first tried to negotiate, it was not the very first time, but one of the very first times, we tried to negotiate with a hired car that we want to reach the college. Some of us colleagues were bargaining with him, and we were trying really hard to make him understand where the college is located. After a few futile attempts, he said, "Oh, you are talking about the resort that has just been set up by the hillock." He didn't know that it's a college. I told him that it's a college, it's not a resort. It might look like a resort because it is situated in such a remote and is a very pretty place, I must say. It's just by a hillock, and it on the other side of it, you will see a few jungles and the reservoir, one of the biggest reservoirs of this part of India, water reservoir. So it's a very remote place. And when I look at the list of our dignitaries, the thoughts that cross my mind is that how do we help them reach our destination? Where do we ask them to embark? Do they embark in the district headquarters, Purulia, and we
take them to our college, 70 kilometers, or we ask them to get down at Jharkhand, which is relatively closer to our college, or we ask them to get down at the other district headquarters, I mean, Bankura. So, I mean, and where do we ask them, where do we request them to stay? The college, the place where our college is situated, there is no such thing called hotel, resort or lodge. So these are the things that we think about when we organize a seminar. And as a result of that, most of the times, it's very difficult to bring people like you to our college. It's remote. It's a very relatively new college. We are yet to receive our 12B. You know, lots of challenges. But as a result of this this grave situation that is going around us, the pandemic, we are able to listen to you people. We are very grateful. It's a very, very, I mean, a grave and serious situation all around us. We all know the fires that are lighting all around us. We have all, most of us have lost near and dear ones. Purulia was bitterly struck by this pandemic. We have lost a lot of friends and relatives and neighbors and everybody. Even then, out of the desperation that it has imposed upon us, we have looked to a solution that has kind of made one impossible thing possible. That is to get people like you to speak to us. Our students, I must tell you, they come from some of the remotest of villages. Purulia is one of the remotest districts of West Bengal. It's far away. It's nearly 350 kilometers from Kolkata, state headquarters. And it is also one of the poorest districts because we don't do farming that well. It's a very dry, drought-hit region, and people are poor, very poor. Our students come mostly from first-generation families. I mean, they are first-generation learners or at best second-generation learners. And some of them do not have the money to, I mean, to latch on to these new, I mean, technologies like mobile phone, smartphone, net connectivity. We offer them online classes, and even then we see that some of them have to go outside their village to get better connectivity. Some of them under a tree. Some of them go to somebody else's house to get a better signal. So these people are actually listening to you. We are very happy, and I cannot actually believe our luck. So I welcome all of you to this beautiful occasion with the hope that someday we might really welcome you to our college, not virtually, but physically, and we get to see you, we get to hear you from face to face. And welcome all of you. Thank you very much. Let this seminar be a very good opportunity for all of us. Thank you. Thank you, Dr. Chatterjee, for your kind words. Our first chief guest, Professor Ramesh Chandra Sinha's contribution to the world of academia is unparalleled. Professor Sinha obtained his PhD from Banaras Hindu University and has been awarded senior fellowship by Indian Council of Philosophical Research, New Delhi, to work on the project Religious Identity and the Concept of the Other. In about 40 years of teaching and research, he has written 3 books and edited 5 books. He has contributed more than 100 articles in national and international journals. He is also the chief editor of Darshanik Traimashik, a quarterly journal of Akhil Bharatiya Darshan Parishad, and is the chief editor of Philosophical Quest. Simant Naitikata, or Subaltern Morality, is his new contribution in the field of applied philosophy. He was also a member of Senate and Syndicate of Patna University and has received J.P. Loknayak Samman from the Vice President of India and the Vidya Bhushan Award from Vidwat Parishad Varanasi for his consistent and continued contribution to academic activities. A felicitation volume entitled Dimensions of Applied Philosophy has been published by Akhil Bharatiya Darshan Parishad to honor his contribution in the world of philosophy. His contribution as a former fellow of the Indian Institute of Advanced Studies, Shimla, and as a former president of Patna University Teachers Association is exemplary. Presently, he is the chairman of Indian Council of Philosophical Research, Ministry of Education, New Delhi. I would now like to request Professor Ramesh Chandra Sinha
to deliver the special lecture and inaugurate the 8-day-long workshop organized by the Department of Philosophy, Government General Degree College, Manresa. Thank you. नमामि सरस्वती देवी विद्या बुद्धि समार्जनिम सत्यम वश्मे कंठे करो कृपा हे दयामयी. फर्स्ट ऑफ ऑल आई ऑफर माय नमस्कार टू ईच एंड एवरीवन विजिबल ऑन द स्क्रीन और इनविजिबल बिहाइंड द स्क्रीन. This is a great opportunity for me also to participate in such workshop. Actually, I must congratulate Dr. Anirudh Chakravarti. He telephoned me. He consistently contacted. As a matter of fact, ICPR has a policy. It is an organization, autonomous organization, to promote the cause of philosophy and philosophizing. So when I joined, I decided that ICPR should reach to the remote places. I know that you have invited very good resource persons and they will talk on the, they will explain the text. I must explain how we came to you. Virtually, earlier speaker has rightly pointed out that he was wondering how this sort of webinar is being organized in Government General Degree College, situated in a very remote place of Purulia. Since I had visited that place, Purulia, but I have not seen the college. Your attempt is laudable, commendable. And our attempt is also must be recognized because ICPR is a body of the Ministry of Education, Government of India, and earlier it was confined to the to central places, confined to big cities, big universities, and biggest scholars. That is also because very, very eminent scholars, they are involved in the activities of ICPR. So naturally, reaching out to a degree college or to a remote place certainly was unthinkable, because India is a vast country and certainly ICPR has to concentrate on the universities. Most of the such type of councils, they concentrate on the universities or to great scholars. But I had a different perception, and I really spelled out my policy
in the governing body that ICPR, people from remote places, they do not give the proposals, they do not approach to the ICPR because they do not know even. The colleges, the teachers of the Jharkhand, the teachers of the remote places of the West Bengal, and teachers of the Bihar also, even UP, they do not, earlier they did not approach to the ICPR. There was a hello. There was a glamour. So I wanted to get rid of this hello and reach to the remote places. And I hope, I'm really delighted to be with you. I must congratulate you for second reason. The text which you have selected. Really, it is a wonderful, the textual study. Very recently, or in past also, students of philosophy, they are marginalized. Those who are not admitted in any subject, they get admission in philosophy. Since I had been associated with the West Bengal Public Service Commission as an expert, and I can narrate you one story that once the candidate spoke in Bengali, I could not understand. And I, as an expert, asked the question in English, and the candidate could not understand. The chairman, he was also Chakravarti. The commission is situated very near to the College Street. I do remember. I stayed there just in a hotel. University, that College Service Commission, was recruiting teachers for remote places or the colleges, for the colleges of the Bengal. So there was a tragedy. I was a governor's nominee. So I decided to quit. But the chairman asked me that if you do not conduct the interview, then appointment will not be made. And again, the process will go on. So please be seated. I will explain you in English. And also, I will translate the question in Bengali. And whatever they answer, I will communicate to you. So this was the tragedy few years back. I don't know, but in your college, I find that very good English. The Anirudh, I listened to Dr. Anirudh Chakravarti. He spoke well, and also the earlier, the in charge of the college, he also spoke very well English. But ICPR is ready to extend all sorts of help to emerging colleges. This is the first thing. Secondly, that why textual study is important, especially in philosophy, because most of the original books, either in India or outside India, they have either in Sanskrit or in German. So Annam, this book, Tark Sangra, is a simple, it is being
told that it is a simple text, but it is not so simple. Though it consists 18 pages, original text, having 70 verses, Annamat hails from Andhra Pradesh. He gave only, he wrote 15 pages and 70 verses, and he combined Vaisheshik and Nyaya Darshan. So Tark Sangrah is a text which attempts to give you in concise and in a logical manner the philosophy of Vaisheshik and Nyaya. This is unique in one sense, that it combines Vaisheshik and Nyaya, or Nyaya Vaisheshik. In India, we have got 6 orthodox systems and 3 heterodox systems. So Nyaya Vaisheshik with Sankhya Yog, Purva Mimamsa, Uttar Mimamsa, Mimamsa and Vedanta. So such type of schools. In India, the philosopher is one who propounds a system or a school. So here in Tark Sangrah, we have got Annam Bhatt has done a marvelous job by writing Tark Sangrah. You can realize the importance of this text. The text of 15 pages and 70 verses invited 92 commentaries. What a wonder. The text which you have chosen, I really congratulate the person who has suggested this text for workshop. Certainly, I know Dr. Anirudh Chakravarti because he had been in my touch. So the ancient Indian, the ancient Indian philosophy has been very remarkable, especially Vaisheshik and Nyaya. Since it combines ontology, epistemology, logic. So in India, we cannot separate ontology, epistemology, and logic. Normally, logic and epistemology, they are taken together. In the West also, though they wanted to separate logic from ontology, but it is they are also not very very successful, though with the advent of the symbolic logic and with the advent of the modern logic, somehow or other
they talk reasoning, they talk logic without metaphysics or without ontology. But in India, we cannot afford to separate logic from ontology. So naturally, Nyaya follows the ontology of Vaisheshika. And in this way, we find that there is a difference between approaches also. In Western logic, we find formal truth. So there are two types of truth, because logic attempts to find out the truth, validity of knowledge. There are two truths. One is the formal truth and the other is the material truth. In Indian system of logic, and especially in Nyaya, we find formal truth and material truth both. But in the Western logic, especially Aristotelian logic, because whenever we talk about the West, we cannot just surpass the Aristotelian logic. So Aristotle considers that Aristotelian logic is the formal logic. It is not concerned with the material truth. We can take one example, that all the members of the parliament are male. Sonia Gandhi is a member of parliament. So Sonia Gandhi is male. So this is a simple syllogism, and it follows all the rules of Aristotelian syllogism. But we find it a bit absurd to say that Sonia Gandhi is male. This sort of, because they get primacy, Aristotelian logic, I mean, they give primacy to formal truth. But when we come to India, or the Indian logic, or the Nyaya logic, we find that formal truth and the material truth both are taken into consideration. For example, we say that where there is a smoke, there is a fire. This is a universal proposition. Where there is a smoke, there is a fire. But we substantiate it with a particular instance. In the kitchen, there is a smoke and there is a fire. So the formal and the material truth, Indian logicians, and especially a man of the stature of Annam Bhatt, he takes care of both formal truth and the material truth. So that makes a distinction. Moreover, Indian logic is certainly backed by, supported by, rooted in some kind of ontology. Hopefully this text is, you will be having very good resource persons. I don't
I don't see faces, but I do remember the name. You have got Professor Raghunath Ghosh. You have got Professor Sachidanand Mistry ji. If he has joined, he will certainly throw some concrete light. And because Annam Bhatt, though he belonged to the Andhra Pradesh, but he came down to Varanasi. And since you talked about the that this program has been arranged on the eve of the Shankar's birthday, so we stipulated it earlier, and those who could not conduct earlier, they are allowed to do it. So certainly Varanasi is a great seat of learning, and perchance I had been a student of the BHU. So I wish a great success, having so many scholarly persons. You have made a very, very excellent attempt. And the importance of textual study, ICPR do recognize. Few months back, we had a textual study in the ICPR Academic Center. The text was written by that was on Shankar's, that we discussed on Vivek Churamani, and we had a different methodology. We divided some slokas to one scholar, and in this way four scholars were involved. So not only one scholar is speaking about all the slokas. So in that way, it was very easy to cover the entire Vivek Churamani. So I highlight, I do understand that textual study is very important. Though, as a matter of fact, I was a student of Patna University, and Professor D.M. Dutt was the founder of the postgraduate department. And his book, Six Ways of Knowing, is a marvelous book. Hopefully, somebody may mention his name during the course of teaching. And especially, I know that Professor Raghunath Ghosh is well aware of the contributions of Professor D.M. Dutt. So with these words, because the chairman has to say something and inaugurate such type of workshop, so with my limitations, I have tried to just compare and contrast the Indian logic and the Western logic, and also spell out the advantages of the Indian logic and structure of the Tarkasangra. Naturally, without naming, even Annam Bhatt wrote a bhashya on Tarkasangra Deepika. These two texts are very important. So the methodology of Indian philosophers is methodology of hermeneutics, or bhashya. I call it bhashya vijnana vidhi. So Tarkasangra invited 90 bhashya. So that is a great, that shows the great importance of this text. I must congratulate Dr. Aniruddha Chakrabarty. Please, with these words, I offer my namaskar to each and everyone, all the resource persons.
Thank you very much. Thank you, Professor Ramesh Sinha, for enlightening us with this enriching inaugural lecture. I would now like to welcome our second distinguished guest, Professor Sachidananda Mishra. Professor Mishra is a faculty at the Department of Philosophy and Religion, Banaras Hindu University. At present, he is Member Secretary of Indian Council of Philosophical Research, New Delhi. Professor Mishra has also been awarded the Maharshi Bhadrayan Vyas Award for Sanskrit in the year 2009 by the then Honorable President Pratibha Patil. Professor Mishra, who specializes in Indian philosophy and Sanskrit, has edited and authored 7 books, which include Vedanta Sara of Sadananda with the Bala Bodhini commentary of Apadeva and many more. I would now like to request Professor Mishra to deliver the keynote address. Thank you. Yeah, most welcome. Most welcome. Namaste. Namaha Sabhavyaha Sabhapati Bhyascha O Namo Namaha. Honorable Chairman Professor R.C. Sinha Ji, many scholars from different parts of the country, and many research scholars and students. I have been told by Aniruddha Chakrabarti to speak in Hindi because there are many scholars, many students who feel much comfortable in Hindi. Therefore, I begin my lecture in Hindi. पहली बात तो इस कार्यक्रम के आयोजन के लिए आयोजकों को मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं और इतने अधिक तकरीबन 125 प्रतिभागियों को देख करके और अधिक प्रसन्नता हो रही है कि इतने सारे लोग न्याय में प्रवेश के लिए न्याय की जो शैली है न्याय की जो प्रक्रिया है न्याय का जो लॉजिक है उसमें प्रवेश के लिए उपस्थित हैं। मैं सभी को इसके लिए शुभकामनाएं देता हूं और आशा करता हूं कि यह प्रोफेसर सिन्हा साहब ने अपना हाथ उठाया है, कुछ कहना चाह रहे हैं क्या सर, या गलती से उठ गया शायद? ओके, तो आप सब लोगों को इसके लिए बहुत शुभकामनाएं। बीज वक्तव्य देने के लिए मुझे आमंत्रित किया गया है। मेरा कार्य ये है कि इस ग्रंथ की जो पृष्ठभूमि है और इस ग्रंथ के द्वारा आप जो सीखेंगे उसका एक सामान्य परिचय मैं आपको प्रदान करूं। यह ग्रंथ है अन्नम भट्ट के द्वारा लिखा गया है। और एक दूसरी बात है जिसकी तरफ यहां पर विचार करना आवश्यक है कि कहा जाता है कि यह ग्रंथ न्याय परंपरा का ग्रंथ है, परंतु अगर यह न्याय परंपरा का ग्रंथ है तो इसमें न्याय के पदार्थों का परिचय होना चाहिए था। अगर आप न्याय सूत्र को देखते हैं तो न्याय सूत्रों में प्रमाण प्रमेय संशय प्रयोजन दृष्टांत सिद्धांत अवयव तर्क निर्णय वाद जल्प वितंडा हेत्वाभास छल जाति निग्रह स्थान इस प्रकार से 16 तत्वों के बारे में विवेचन किया गया। यानी कि कहा जाए तो न्याय की परंपरा में ये 16 तत्व स्वीकार किए गए, परंतु अगर इस ग्रंथ को देखा जाए तो इस ग्रंथ में मूल ग्रंथ में कम से कम जो तर्क संग्रह का मूल ग्रंथ है, क्योंकि अन्नम भट्ट ने केवल तर्क संग्रह का ही प्रणयन नहीं किया बल्कि तर्क संग्रह पर एक व्याख्या भी उन्होंने लिखी, तर्क संग्रह दीपिका। तर्क संग्रह दीपिका में उन्होंने इसका संकेत किया, अवश्य किया कि ये जो 16 पदार्थ हैं न्याय परंपरा के, उन 16 पदार्थों का इन 7 पदार्थों में किस प्रकार से अंतर्भाव किया जा सकता। परंतु एक चीज जो यहाँ पर विशेष ध्यान देने वाली है कि मुख्यतया यहाँ पर 7 पदार्थों का ही प्रतिपादन किया गया है, और ऐसा नहीं है कि जो तर्क संग्रह है मूल ग्रंथ है वो स्वतंत्र ग्रंथ के रूप में नहीं पढ़ा जा सकता, बिल्कुल ही पढ़ा जा सकता है।
यहाँ तक कि हम लोगों ने जिन्होंने वाराणसी में अध्ययन किया वे सामान्यतया तर्क संग्रह मूल ग्रंथ के साथ गोवर्धन भट्ट की न्याय बोधनी व्याख्या का अध्ययन करते हैं। दीपिका का अध्ययन उतना अधिक प्रचलित नहीं है क्योंकि न्याय बोधनी की अपनी एक अलग शैली है और उस शैली के माध्यम से नवीन न्याय के पारिभाषिक पदावली का प्रयोग किस प्रकार से किया जाए इसका परिचय हो जाता है। और एक प्रारंभिक ग्रंथ के माध्यम से अगर उस तरह से किया जाए तो इससे अधिक अच्छी बात क्या हो सकती है। इसलिए प्रारंभिक ग्रंथ न्याय बोधनी तर्क संग्रह को न्याय बोधनी के साथ पढ़ने पढ़ाने की परंपरा वाराणसी में रही है, हम लोगों ने उसी क्रम से पढ़ा है और बाद में जाकर के तर्क संग्रह की व्याख्या जो सोपज्ञ व्याख्या है अन्नम भट्ट की दीपिका उसको देखा। यानी कि तर्क संग्रह अपने आप में स्वयं एक स्वतंत्र ग्रंथ है और अगर वो स्वयं में एक स्वतंत्र ग्रंथ है तो उस स्वतंत्र ग्रंथ के द्वारा जो प्रतिपादित किया जा रहा है जो विषय प्रतिपादित किए जा रहे हैं उनके आकलन के साथ ही हमको देखना पड़ेगा कि यहाँ पर क्या प्रतिपादित किया जा रहा है। और उस क्रम से अगर देखा जाए तो ऐसा प्रतीत होता है कि यह जो ग्रंथ है यह वैशेषिक परंपरा का ग्रंथ है। क्यों वैशेषिक परंपरा का ग्रंथ है? क्योंकि वैशेषिक संप्रदाय सात पदार्थों को स्वीकार करता है, द्रव्य गुण कर्म सामान्य विषय समवाय अभाव, ये सात पदार्थ वैशेषिक परंपरा में वैशेषिक संप्रदाय में स्वीकृत किए गए और न्याय परंपरा में 16 तत्व स्वीकृत किए गए। अब अगर ये न्याय परंपरा का ग्रंथ है तो ऐसा क्यों नहीं हुआ कि यहाँ पर न्याय परंपरा के 16 तत्वों को साथ में लेकर के प्रतिपादन किया गया? उसी तरह से प्रतिपादन किया जाना चाहिए था, उचित प्रतीत होता है। तो इसके उत्तर को देखने के लिए अगर हम इस प्रश्न का उत्तर खोजने का प्रयास करते हैं तो हमको न्याय वैशेषिक परंपरा के इतिहास को देखना पड़ेगा। 10वीं शताब्दी तक प्रायशः न्याय और वैशेषिक संप्रदाय परस्पर एक दूसरे से अलग ही विकसित होते रहे। यद्यपि भाष्य में न्याय सूत्रों पर भाष्य लिखते समय वात्स्यायन ने वैशेषिक को समान तंत्र के रूप में स्वीकार किया है, न्याय का समान तंत्र है वैशेषिक। और समान तंत्र मानने का आधार यह है कि अभिप्राय यह है कि समान का अभिप्राय है एक ही तंत्र, यानी कि उन दोनों के बीच में बहुत ज्यादा अंतर नहीं, बहुत भेद नहीं। और इसीलिए बहुतेरे ग्रंथों में आप ये इस प्रकार से भी देखते होंगे कि न्याय और वैशेषिक को एक साथ गिन दिया गया, एक संप्रदाय के रूप में स्वीकार कर लिया गया, सांख्य और योग को एक संप्रदाय के रूप में स्वीकार कर लिया गया। वो कहावत आपने शायद सुनी होगी जहां पर कहा गया है एकम सांख्यम च योगम च यह पश्यति स पश्यति, जो सांख्य और योग को एक देखता है वो सही में देखता है। यानी कि सांख्य और योग को अलग अलग देखने का कोई मतलब नहीं है, दोनों अलग अलग नहीं है, दोनों एक ही है। कैसे एक ही है तो उसको आप इस तरह से देख सकते हैं कि सांख्य की जो तत्वमीमांसा है वही तत्वमीमांसा थोड़े बहुत परिवर्तन के साथ कह लीजिए या सांख्य की एक और धारा जो ईश्वर कृष्ण के समय तक शायद विलुप्त हो गई थी उस धारा का योग के रूप में विकास समझा जा सकता है। क्योंकि सांख्य में ईश्वर की अवधारणा नहीं है ऐसा माना जाता है, यद्यपि ये पूर्णतया सही नहीं है क्योंकि सांख्य की ऐसी भी परंपराएं पौराणिक इत्यादि परंपराएं हैं जिनमें ईश्वर की अवधारणा को स्वीकार किया गया है, लेकिन योग में ईश्वर की अवधारणा तो स्पष्ट रूप से स्वीकार किया की गई है। योग में तो ईश्वर प्रणिधान को एक साधन के रूप में भी स्वीकार किया गया। तो इस प्रकार से जब हम
दोनों को एक साथ रखते हैं सांख्य और योग को, ठीक उसी प्रकार न्याय और वैशेषिक को एक साथ लेकर के चलने की परंपरा रही है। और जब ये कहा जाता है काणादम पाणिनीयम च सर्वशास्त्रोपकारकम, काणाद जो शास्त्र है और जो पाणिनीय शास्त्र है, काणाद का मतलब कणाद महर्षि वैशेषिक दर्शन के प्रणेता हैं और उनका जो शास्त्र है उस शास्त्र को कहते हैं काणाद, कणाद से संबद्ध जो शास्त्र है उस शास्त्र को कहते हैं काणाद, और पाणिनीय का मतलब है पाणिनि का जो शास्त्र है उसको पाणिनीय, यानी कि संस्कृत व्याकरण जो है पाणिनि का जो संस्कृत व्याकरण है, यद्यपि संस्कृत में बहुत सारे व्याकरण है लेकिन उसमें जो पाणिनि का व्याकरण है वो व्याकरण, क्योंकि कातंत्र व्याकरण इत्यादि बहुत सारे, ऐन्द्र व्याकरण, चांद्र व्याकरण, इस तरीके से अनेक व्याकरण हैं संस्कृत के, परंतु उनमें सर्वातिशायी सबसे अधिक महत्वपूर्ण व्याकरण जो है वह पाणिनीय व्याकरण है। ये कहा जाता है कि काणादम पाणिनीयम च सर्वशास्त्रोपकारकम, तो वहां पर काणाद का तात्पर्य केवल वैशेषिक दर्शन से नहीं होता बल्कि न्याय और वैशेषिक दोनों दर्शनों को मिलाकर। अभिप्राय यह है कि न्याय और वैशेषिक को अलग अलग करके समझने की परंपरा उस प्रकार से रही है, और इसका संकेत वात्स्यायन ने भी अपने भाष्य में दिया है जब वो कहते हैं कि वैशेषिक जो है वो समान तंत्र है। जैसे कि प्रमेयों के बारे में जब वात्स्यायन विचार करते हैं, न्याय सूत्रों में प्रमेयों का वर्णन आता है, आत्म शरीर इंद्रियार्थ बुद्धि मन प्रवृत्ति दोष प्रत्यभाव फल दुखाप वर्गास्तु प्रमेयम करके जब कहा गया, 12 प्रमेयों के बारे में बताया गया, तो उन 12 प्रमेयों के बारे में बताते समय प्रश्न उठता है कि क्या केवल इतने ही प्रमेय है या इससे अधिक प्रमेय भी है? क्यों? क्योंकि शास्त्रांतरों में दूसरे जगहों पर और भी प्रमेय प्रयुक्त किए गए हैं, जैसे कि वैशेषिक में ही अनेक प्रमेय स्वीकार किए गए हैं, द्रव्य गुण कर्म सामान्य विषय समवाय और अभाव, क्योंकि ये सभी प्रमेय हैं। प्रमेय का तात्पर्य होता है प्रमा का विषय, प्रमा का मतलब है यथार्थ अनुभव, यथार्थ अनुभव का विषय, तो प्रमा के विषय होते हैं तो यथार्थ अनुभव के विषय होते हैं, तो जो यथार्थ अनुभव का विषय हो रहा है तो ये 7 पदार्थ यथार्थ अनुभव के विषय हो रहे हैं, तो इनको क्यों नहीं गिना गया, ये प्रश्न खड़ा होता है। तो उसका उत्तर देते हुए वात्स्यायन ने कहा कि ऐसा नहीं है कि और प्रमेय नहीं, संति अन्य भी प्रमेय, और भी प्रमेय हैं, परंतु इन्हीं को क्यों गिना गया, बाकी को क्यों नहीं गिना गया? उसकी वजह वात्स्यायन ने बताई कि एतेषां मिथ्या ज्ञानात् संसारः, एतेषां तत्वज्ञानान् मुक्तिः अपवर्गः। यानी कि ये जो 12 प्रमेय हैं, आत्मा है, शरीर है, इंद्रिय है, मन है, इत्यादि, प्रत्यभाव है, फल है, दुख है, अपवर्ग, तो ये जो 12 प्रमेय बताए गए हैं, उन 12 प्रमेयों के तत्व ज्ञान से मोक्ष की प्राप्ति होती है, अपवर्ग की प्राप्ति होती है, और इन 12 प्रमेयों के मिथ्या ज्ञान से संसार, इसलिए इनको विशेष रूप से प्रमेय के रूप में गिना गया। तो ये 12 प्रमेय सीधे सीधे इसलिए गिने गए क्योंकि इनके द्वारा अगर इनका तत्व ज्ञान नहीं हुआ, इनका मिथ्या ज्ञान हुआ, तो उस मिथ्या ज्ञान से संसार हमको प्राप्त होगा, अर्थात बंधन होगा, और उस बंधन से मुक्ति हमको कब प्राप्त होगी, जब इन तत्वों का हमको तत्व ज्ञान हो जाएगा, यथार्थ ज्ञान हो जाएगा, मिथ्या ज्ञान की जब निवृत्ति हो जाएगी। तो क्योंकि उसकी भी एक प्रक्रिया बताई गई है न्याय परंपरा में, दुख जन्म प्रवृत्ति दोष मिथ्या ज्ञान नाम उत्तरोत्तरापाये तदनंतरापायादपवर्गः। हालांकि उन उस विवेचन में मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि वो प्रसंगांतर हो जाएगा। इसको बतलाने का उद्देश्य मात्र इतना है कि वात्स्यायन ने भी अपने भाष्य में इसका संकेत किया है कि वैशेषिक संप्रदाय के जो पदार्थ हैं वे पदार्थ
न्याय संप्रदाय में स्वीकृत जो 16 पदार्थ हैं उन 16 पदार्थों की संरचना से विरुद्ध नहीं है, क्योंकि यह एक बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न उपस्थित होता है कि भाई न्याय परंपरा में 16 पदार्थ स्वीकार किए गए हैं और वैशेषिक में 7 स्वीकार किए गए हैं, तो ये दोनों संप्रदायों का, दोनों दर्शन परंपराओं का आत्यंतिक भेद है। और अगर दोनों का इस प्रकार का आत्यंतिक भेद है तो इसको और उसको, दोनों को एक साथ हम किस प्रकार से ले सकते। लेकिन जैसा कि संकेत किया वात्स्यायन, और उसके बाद जब हम उदयन पर पहुंचते हैं, उदयनाचार्य, उदयनाचार्य एक तरह से आप उनको समझ सकते हैं कि उदयनाचार्य न्याय परंपरा के बहुत ही दैदीप्यमान नक्षत्र हैं, और इन्होंने जिस प्रकार से 10वीं शताब्दी में प्राचीन न्याय परंपरा का परिष्कार किया, उस परिष्कार ने वस्तुतः नव्य न्याय के विकास की नींव रखी, और उसी नींव पर आगे चल करके गंगेशोपाध्याय ने नव्य न्याय का विकास किया। तो ये बड़े महत्वपूर्ण चिंतक रहे। तो इन्होंने क्या किया, 10वीं शताब्दी में दोनों संप्रदायों पर ग्रंथ लिखे, और दोनों संप्रदायों पर ग्रंथ लिखने का तात्पर्य ये भी रहा कि इन्होंने जैसे कि लक्षणावली और लक्षणमाला इस प्रकार से दो ग्रंथ लिखे, एक तो लक्षणावली लिखी और एक लक्षणमाला लिखा। लक्षणावली जो ग्रंथ था वह ग्रंथ वैशेषिक संप्रदाय के अनुसार 7 पदार्थों को दृष्टिगत रखते हुए लिखा गया। लक्षणमाला ग्रंथ जो लिखा गया वह ग्रंथ न्याय परंपरा के 16 पदार्थों की जो दृष्टि थी उस दृष्टि को ध्यान में रखते हुए लिखा गया। तो इस प्रकार से दोनों ही ग्रंथ उन्होंने लिखे, एक लक्षणावली और एक लक्षणमाला। और एक तरह से आप कह सकते हो कि उदयनाचार्य ने एक ऐसी धारा शुरू की जिसको कहना चाहिए कि उन्होंने प्रकरण ग्रंथ लिखने की परंपरा का। प्रकरण ग्रंथ का तात्पर्य यह हुआ कि एक ऐसा ग्रंथ जो उस विषय के, उस दर्शन के या उस परंपरा के कुछ एक विषयों को समेकित करते हुए स्वतंत्र रूप से लिखा जाए, क्योंकि उसके पहले के जो न्याय परंपरा में ग्रंथ हैं, इनके पहले जो आचार्य हुए, मतलब आप इसको अगर देखो, वह सूत्रकार भाष्यकार न्याय सूत्र लिखा गौतम ने, फिर उसके बाद में भाष्य लिखा इन्होंने, क्या नाम है, वात्स्यायन ने, उद्योतकर ने वार्तिक लिखा, उसके बाद जो लिखा वाचस्पति मिश्र ने तात्पर्य टीका लिखी, इन सारे लोगों ने वस्तुतः टीका ग्रंथ लिखे, व्याख्या ग्रंथ लिखे। ये फिर भी ध्यान रखना चाहिए कि इन व्याख्या ग्रंथों का तात्पर्य ये कतई नहीं है कि ये केवल मूल के अभिप्राय का ही परिवर्धन करते हैं, उसी के बारे में बात करते हैं, उसी को स्पष्ट करते हैं, ऐसा नहीं है। बल्कि इसको इस प्रकार से समझना चाहिए कि यहाँ पर टीकाओं के क्रम में दार्शनिक विचार, दार्शनिक चिंतन अधिक परिष्कृत परिस्फुट होते हुए विकसित हुए, और वही बात आगे चलती है। लेकिन इनके वाचस्पति मिश्र के बाद कश्मीर में हम देखते हैं जयंत भट्ट ने न्याय मंजरी का प्रणयन किया, और वह न्याय मंजरी भी एक तरह से सूत्रों के ऊपर भाष्य है। सूत्र जो लिखे गए हैं पूरे सूत्रों पर नहीं, लेकिन प्रथम अध्याय मात्र जो सूत्र हैं, क्योंकि प्रथम अध्याय में ही सारे विषय आ जाते हैं न्याय सूत्रों के, तो उन पर भाष्य के रूप में उन्होंने लिखा, और विस्तृत भाष्य के रूप में। लेकिन उदयनाचार्य का जो कार्य था वो भाष्य के रूप में उन्होंने तो लिखा ही, तात्पर्य परिशुद्धि का प्रणयन किया तात्पर्य टीका के ऊपर, वह एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है, बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है। लेकिन इसके अलावा भी उन्होंने बहुत सारे ग्रंथ लिखे, जिन ग्रंथों को हम प्रकरण ग्रंथ के रूप में कह सकते हैं। ईश्वर की अवधारणा को, ईश्वर की सत्ता को सिद्ध करने के लिए उनके द्वारा लिखा हुआ जो ग्रंथ है न्याय कुसुमांजलि, वो तो अत्यंत महत्वपूर्ण ग्रंथ है। इसी प्रकार से आत्म तत्व विवेक नाम का ग्रंथ, जो कि आत्मा की सत्ता को सिद्ध करने के लिए लिखा गया है, क्योंकि
न्यायिकों का जो विरोध रहा वो बौद्धों के साथ रहा और बौद्ध परंपरा पूरी की पूरी अनात्मवादी परंपरा। तो उस अनात्मवादी बौद्ध परंपरा का विरोध करते हुए, उसका खंडन करते हुए उन्होंने ग्रंथ लिखा जो कि आत्मतत्व विवेक नाम का। इसी प्रकार से दूसरा ग्रंथ जो उन्होंने लिखा ये क्या कहते हैं न्याय कुसुमांजलि, वह न्याय कुसुमांजलि ग्रंथ भी ईश्वर की सत्ता को सिद्ध करने के लिए था। इसके साथ ये दोनों ग्रंथ तो अलग अलग आक्षेपों को दृष्टिगत रखते हुए, जैसे कि ईश्वर की सत्ता के बारे में कई तरह के आक्षेप हैं, और ये बड़ा मजेदार है, मैं हालांकि उस विवेचन में मैं नहीं जाऊंगा अभी, लेकिन संक्षेप में एक एक दो पंक्तियों में इस बात को मैं कहना चाहूंगा कि ये एक बड़ी मजेदार बात है कि उस ग्रंथ में केवल बौद्धों का ही खंडन करते हुए ईश्वर की सत्ता को सिद्ध करने का प्रयास किया गया हो ऐसा नहीं है, बल्कि चार्वाक का खंडन करते हुए, मीमांसकों का खंडन करते हुए, मीमांसकों को भी पूर्व पक्ष के रूप में स्थापित किया, क्योंकि मीमांसक भी ईश्वर की सत्ता को स्वीकार नहीं करते, तो मीमांसकों को भी पूर्व पक्ष के रूप में स्थापित करते हुए उन्होंने ईश्वर की सत्ता को सिद्ध करने के लिए युक्तियां प्रस्तुत की। तो ये एक कार्य हम समझ सकते हैं कि उदयनाचार्य ने किया, जो कार्य महत्वपूर्ण इस लिहाज से था, इस दृष्टिकोण से था कि इन्होंने इन दोनों ही परंपराओं को एक साथ लाया, न्याय परंपरा को और वैशेषिक परंपरा को। न्याय और वैशेषिक परंपरा को एक साथ लाना ये अपने आप में एक बड़ा महत्वपूर्ण कार्य हुआ। क्यों महत्वपूर्ण था कार्य, और इस क्रम में हुआ ये कि न्याय का पूरा यहां पर नहीं आया और वैशेषिक का भी पूरा का पूरा यहां पर नहीं आया, दोनों में से ही कुछ ऐसा महत्वपूर्ण था जो इधर स्वीकृत किया। किस प्रकार से, क्या अंतर आए, क्या परिवर्तन आए, इसको थोड़ा सा देखना चाहिए। तो पहला परिवर्तन तो ये आया कि न्याय परंपरा में चार प्रमाणों की स्वीकृति है, प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान और शब्द प्रमाण। वैशेषिक परंपरा में केवल दो प्रमाणों की स्वीकृति है, और आप यह जो ग्रंथ पढ़ रहे हैं तर्क संग्रह, वहां पर आप देखेंगे कि चार प्रमाणों की स्वीकृति, प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान और शब्द, इन चारों प्रमाणों को यहाँ पर स्वीकार किया गया। लेकिन न्याय की जो तत्व मीमांसा थी, न्याय की जो पदार्थ मीमांसा थी, जहां पर बताया गया कि 16 तत्व हैं, उस तत्व मीमांसा को यहां पर स्वीकार नहीं किया गया। यानी कि स्वीकार नहीं किया गया का तात्पर्य है कि उस तत्व मीमांसा को यहां पर प्रदर्शित करते हुए, उसी को स्वीकार करते, उसी को लेते हुए अपनी बात नहीं की गई। ये नहीं है कि वो 16 तत्व स्वीकार ही नहीं किए जाते, बात यह है कि हमको विचार जब करना है तो उस विचार के क्रम में ये 7 पदार्थ को लेकर के विचार करना। असल में इसके पीछे एक बड़ी महत्वपूर्ण बात यह थी कि जो न्याय परंपरा के 16 तत्व हैं, 16 पदार्थ हैं, वो 16 पदार्थ अगर आप देखोगे, अगर विचार करके देखा जाए, तो सचमुच में वो एक तरह से पूरी की पूरी, उसको हम पदार्थ मीमांसा अगर कहें तो सही नहीं होगा। कारण क्या है कि जो विवेचन वहां पर किया गया है वो एक दूसरे के ऊपर ओवरलैपिंग करने वाला इस तरह से है कि चार प्रमाण बताए गए, प्रमाण बताया गया दूसरे के बाद, फिर प्रमेय बता दिया, प्रमाण प्रमेय। अगर प्रमेयों को 12 ही न माना जाए, उससे अधिक माना जाए, जैसा कि वात्स्यायन ने संकेत किया कि प्रमेय तो और भी हैं, और उन अलग अन्य जो प्रमेय हैं, उन प्रमेयों को भी स्वीकृति हमको प्रदान करना पड़ता है, स्वीकार करना ही पड़ता है। तो जो अन्य प्रमेय हैं, अगर उन प्रमेयों को हमने भी स्वीकार कर लिया, तो ऐसी स्थिति में प्रमाण और प्रमेय इन्हीं में सारा विभाग समाप्त हो जाता है। हम कह सकते हैं कि ये जो वैशी न्याय की जो पदार्थ मीमांसा है, उस पदार्थ मीमांसा में केवल 2 कहें तो पर्याप्त हो जाएगा, और सचमुच में 2 कहें नहीं, 1 ही कहें तो पर्याप्त हो जाएगा। किसको कहें? प्रमेय को कहें। तो अब अगर प्रमेय को केवल कहें तो उसी में सब आ जाएगा, क्योंकि प्रमेय का तात्पर्य है कि प्रमा विषयम प्रमेयम,
प्रमा का जो विषय है, तत्व ज्ञान का जो विषय है, यथार्थ अनुभव का जो विषय है, आप देखिएगा वो सारे विवेचन तर्क संग्रह में ही आएंगे आपके सामने कि प्रमा किसको कहते हैं, अभिधेय किसको कहते हैं, प्रमेय किसको कहते हैं, ये सारे विवेचन इस ग्रंथ में आप पढ़ेंगे। तो उन विवेचनों में बहुत ज्यादा मैं अभी नहीं जाऊंगा, लेकिन उसका जो मूल जिस्ट है, जो सार है, वो ये है कि प्रमा विषय प्रमेय, प्रमा का जो विषय है उसको प्रमेय कहते हैं। तो प्रमा का विषय अगर प्रमेय है तो प्रमाण भी तो प्रमेय हो जाएगा। बौद्धों में एक नागार्जुन नाम के विद्वान हुए, इनके नाम से आप परिचित होंगे। नागार्जुन ने अपने ग्रंथ, एक विग्रह व्यावर्तनी नाम का ग्रंथ है, छोटा सा ही ग्रंथ है लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है, और उस ग्रंथ में उन्होंने इन चीजों को, प्रमाण और प्रमेय, ये जो विभाग है, इन विभागों को आधार बनाकर, और एक और ग्रंथ है नागार्जुन का वैदल्य सूत्र या वैदल्य प्रकरण, क्योंकि दो नामों से उसको जाना जाता है, वैदल्य प्रकरण और वैदल्य सूत्र। वैदल्य सूत्र की का जो मंगलाचरण नागार्जुन ने किया है वो ये किया है कि तर्क ज्ञान अभिमाने न वादम यह कर्तुम इच्छति तस्या अहंकार हानाय वच्मि वैदल्य सूत्र। मैंने तर्क और ज्ञान के अहंकार से जो वाद करना चाहता है उसके अहंकार को समाप्त करने के लिए मैं वैदल्य सूत्र लिखता हूं। न्याय सूत्रों का क्या प्रतिपाद्य रहा है, उस प्रतिपाद्य को देखने के लिए नागार्जुन की ये जो प्रतिज्ञा है उस प्रतिज्ञा का अवलोकन करना चाहिए। नागार्जुन की प्रतिज्ञा ये है, नागार्जुन ये कह रहे हैं कि तर्क और ज्ञान के अभिमान से जो वाद करना चाहता है, वस्तुतः न्याय सूत्र जो थे, जो महर्षि गौतम ने प्रणीत किए, उसका उद्देश्य वाद करना था। वाद करना क्यों था, क्योंकि तत्व निर्णय अवसान, तत्व निर्णय में जिसका अवसान होता हो, ऐसी जो कथा है, ऐसा जो शास्त्रार्थ है, ऐसी जो चर्चा है, उस चर्चा को वाद कहते हैं। तो वाद करना चाहता है जो तर्क और ज्ञान के अभिमान से। तो असल में गौतम ने जो पदार्थों की व्यवस्था बताई है, 16 तत्वों की व्यवस्था, वो उसी तरह से, उसमें प्रमाण और प्रमेय को दिख दिया, प्रमाण को पहले रखा कि प्रमाण के द्वारा प्रमेय की सिद्धि होगी, उसके बाद के पदार्थों को अगर आप देखिए तो संशय, प्रयोजन, दृष्टांत, सिद्धांत, अवयव, तर्क, निर्णय, ये क्या है। असल में संशय से लेकर के निर्णय तक पहुंचने की एक पद्धति है, दिस इज अ प्रोसेस। आपका जो विचार होता है वह विचार, जो कैसा विचार, जिस विचार में हम किसी संदेह से शुरू करते हैं, हम निर्णय पर नहीं पहुंचे हुए हैं, वहां पर संदेह से शुरू करते हुए निर्णय तक पहुंचने का जो क्रम है, उस क्रम को यहां पर बताया गया है, संशय, प्रयोजन, दृष्टांत, सिद्धांत, अवयव, तर्क और निर्णय। तो निर्णय तक पहुंचने के बाद फिर क्या आता है, फिर उसके बाद वाद की जो प्रक्रिया, उसके पदार्थों को बताया गया है, वाद, जल्प, वितंडा, हित्वाभास, छल, जाति और निग्रहस्थ। तो ये 16 तत्व हो जाते हैं, 16 पदार्थ इस प्रकार से होते हैं। यानी कि ये जो यहाँ पर तत्व बताए गए हैं, उन तत्वों में प्राथमिक दो को छोड़ दिया जाए, प्रमाण और प्रमेय को अगर हम छोड़ दें, तो उसके बाद के जो तत्व हैं वो तो कुल मिलाकर के प्रक्रिया को प्रदर्शित करने वाले हैं। एक तो ऐसी प्रक्रिया जो कि वाद में, जो स्वयं तत्व ज्ञान तक पहुंचने की प्रक्रिया है, उस मेथड को बताने की प्रक्रिया है, उस प्रक्रिया को बताया गया यहाँ पर। और उसके बाद दूसरी प्रक्रिया है कि दूसरे से किस प्रकार से हम वाद करते हैं, दूसरे से हम किस प्रकार से शास्त्रार्थ करेंगे, विचार करेंगे, किस प्रकार से हम गलत युक्तियों को समझते हुए सामने वाले के द्वारा फेंके गए जाल में नहीं फंसेंगे और स्वयं अपने पक्ष को सिद्ध करेंगे। तो इस प्रकार की बात वहां पर। तो ये जो तत्वों के बारे में 16 तत्वों का विवेचन किया गया था, जो बताया गया वैशेषिक परंपरा, न्याय परंपरा में, उस न्याय परंपरा की जो पदार्थ मीमांसा थी वो उतनी बेहतर नहीं थी, जो कि विचार परिपाटी जो प्रमाण के साथ व्यवस्थित तरीके से चल सके।
एक्चुअली जब हम जैसे कि अभी हमारे ICPR के अध्यक्ष प्रोफेसर आरसी सिन्हा जी अपने चर्चा में बता रहे थे, दो तरह के ट्रूथ के बारे में, फॉर्मल ट्रूथ के बारे में बात कर रहे थे और मटेरियल ट्रूथ के बारे में बात कर रहे थे। फॉर्मल ट्रूथ का तात्पर्य है आकारिक सत्यता, आकारिक सत्यता, और दूसरी चीज जिसको कि मटेरियल ट्रूथ कहते हैं कि वस्तुगत सत्यता को लेकर। तो ये जो दो प्रकार के सत्यताएं जो पश्चिम की परंपरा में स्वीकार की गई, क्योंकि पश्चिम का जो लॉजिक है वो पूरा का पूरा सचमुच में फॉर्मल लॉजिक, फॉर्मल लॉजिक है, जो कि जिसको कि हम डिडक्टिव लॉजिक कहते हैं वो तो फॉर्मल ही लॉजिक है और इंडक्टिव लॉजिक बाद में आता है। और पश्चिम में जब लॉजिक का भेद करते हैं, लॉजिक के का वर्गीकरण करते हैं, तो उसको दो प्रकार से किया जाता है। एक को हम कहते हैं डिडक्टिव लॉजिक और दूसरे को कहते हैं इंडक्टिव लॉजिक। डिडक्टिव लॉजिक वह है जिसमें हम किसी निर्णय, किसी एक सामान्य से विशेष की तरफ पहुंचते हैं, और जो इंडक्शन है उसका, जिसको हिंदी में बोलते हैं निगमन डिडक्शन के लिए, और आगमन कहते हैं इंडक्शन। तो आगमन में हम क्या करते हैं कि विशेष से सामान्य की तरफ, और जो, हालांकि ये जो परिभाषा मैं बता रहा हूं ये परिभाषा के रूप में इसको समझना नहीं चाहिए, क्योंकि इसकी जो परिभाषाएं बताई गई हैं लॉजिक में वो अलग तरीके से, यहां पर मैं केवल इसको एक समझने के उद्देश्य से प्रदर्शित कर रहा हूं जिससे कि चीजें आपको समझ में आ जाए, क्योंकि ये परिभाषा, ये बात अगर परिभाषा के रूप में दी जाएगी तो वो पूरी की पूरी सही नहीं बैठती। बहरहाल उदाहरण के रूप में एक उदाहरण ले लिया जाए, जैसे हमारे के हमारे पास एक आधार वाक्य है, एक आधार ज्ञान है, एक सत्य हमारे पास है कि भाई सभी मनुष्य मरणशील है। तो इसके आधार पर हम फिर निर्णय ले लेते हैं कि मोहन मरणशील है, तो मोहन मनुष्य है, सभी मनुष्य मरणशील है, तो मोहन मरणशील है। ये एक डिडक्टिव लॉजिक के माध्यम से हम चलते हैं। इंडक्टिव लॉजिक जो जो आगमनात्मक तर्क शास्त्र है उसका विशेष प्रयोग विज्ञान के क्षेत्र में हुआ करता है, और वहां पर हम क्या करते हैं, हम अलग अलग को देखते हुए उसके आधार पर एक निर्णय, एक सामान्य नियम बनाते हैं। उदाहरण के रूप में अगर हम कहें कि हम इस निर्णय पर कैसे पहुंचते हैं कि सभी मनुष्य मरणशील, तो सभी मनुष्य मरणशील हैं ये जो निर्णय है, इस निर्णय पर जो पहुंचना है वो कैसे पहुंचते हैं कि हमने राम को देखा, मोहन को देखा, सोहन को देखा, और इस प्रकार से कई कई उदाहरणों को देखते हुए जब हम उस तक पहुंचते हैं, तो ये हमारे सामने एक आगमनात्मक तर्कशास्त्र का उदाहरण। न्याय का लॉजिक है, उस लॉजिक की विशिष्टता यह है कि उसको हम पूरा का पूरा ना तो निगमनात्मक में रख सकते हैं ना तो आगमनात्मक में रख सकते हैं। कारण यह है कि जो निगमनात्मक तर्कशास्त्र है वो प्योरली फॉर्मल है, वो आकारिक तर्कशास्त्र, वहां पर हम ये विचार नहीं करते हैं कि बस मैटेरियल सत्य क्या है, मैटेरियल ट्रूथ क्या है, माने वस्तु जगत, जैसे कि आप जो वेस्टर्न लॉजिक पढ़ते हैं, वेस्टर्न लॉजिक के ग्रंथों में कई एक उदाहरण आपके सामने आते होंगे। मैंने जब वेस्टर्न लॉजिक के थोड़ा सा पढ़ना शुरू किया था, क्योंकि उसके पहले मैं इंडियन लॉजिक पढ़ चुका था, तो जब मैंने वेस्टर्न लॉजिक पढ़ना शुरू किया तो मुझे कई सारे जगहों पर बड़ी असुविधा होती, असुविधा इसलिए होती थी क्योंकि वो जो जिस प्रकार के उदाहरण दिए जाते थे वो मुझे अजीब से लगते थे। उदाहरण आप इस तरह से पा सकते हैं, जैसे कि कहीं पर आपको मिल सकता है कि सभी कुत्ते बिल्लियां हैं, सभी बिल्लियां मनुष्य हैं। अब इस प्रकार के जो आधार वाक्य हमारे सामने उपस्थित होते हैं तो इनको देख करके मैं कंफ्यूज हो जाता था कि सभी कुत्ते बिल्लियां हैं, ये कैसे हो सकता है भाई, ये तो अजीब सी बात है। वस्तुतः इस वाक्य की सत्यता या असत्यता से उसको कुछ नहीं लेना देना है, बल्कि उसको आकारिक सत्यता से लेना देना है। तो सारा का सारा विचार चलता है आकारिक सत्यता को लेकर के, और जब आकारिक सत्यता है तो ठीक है, माने उसका जो फॉर्म है अगर वो बन रहा है तो उस फॉर्म को लेकर के हमारा जो इन्फ्रेंस है वो वैलिड है, वो अनुमान जो है हमारा वैध है।
यानी कि वहां पर क्या किया गया कि ये देखा गया कि जो वस्तु जगत में जो समस्याएं आने वाली हैं उन समस्याओं को थोड़ा परे रख देते हैं, क्योंकि वो बहुत सारी जगहों से वो समस्याएं खड़ी होती हैं, तो उन समस्याओं को दूर रखें, किनारे रखें, हम ये देखें कि जो आकारिक समस्याएं हैं उन समस्याओं को हम कैसे दूर कर सकते हैं। तो जो आकारिक प्रॉब्लम्स हैं, आकारिक समस्याएं हैं, उन आकारिक समस्याओं को हमको दूर कर देना होता है और उसको हम दूर करने का प्रयास करते हैं और उस पर फॉर्मल लॉजिक के जो ग्रंथ हैं उसी पर विचार करते हैं और उसी को दृष्टिगत रखते हुए बाद में आगे भी उनका विकास होना शुरू हुआ। अब उसी में जब आप देखते हैं तो उसमें कुछ एक प्रॉब्लम्स खड़ी होती हैं जिनके जिनको कि हम एग्जिस्टेंशियल इम्पोर्ट होता है कि नहीं होता है, ये सारे सवाल वहां पर खड़े होते हैं कि कोई भी वस्तु जब हम किसी को लेते हैं, कोई भी जो प्रतिज्ञा वाक्य है या जो कोई प्रपोजिशन है, उस प्रपोजिशन के द्वारा क्या वहां पर कोई एग्जिस्टेंशियल इम्पोर्ट आता है या नहीं, क्या कोई सत्ता भी वहां पर आती है या नहीं आती है, तो ये सारे जो मुद्दे हैं वो मुद्दे जो उठते हैं वहां पर वेन इत्यादि के द्वारा उसका समाधान भी किया जाता है। लेकिन जिस प्रक्रिया से न्याय की परंपरा में इन चीजों को लिया गया, पहला काम तो ये किया गया कि इन दोनों को अलग नहीं किया गया, इन दोनों को, एक तो निगमनात्मक और दूसरा आगमनात्मक, इन दोनों को अलग नहीं किया गया। क्यों अलग नहीं किया, उसके पीछे कारण ये है कि वस्तुतः जो निगमन है और जो आगमन है इन दोनों को अलग अगर हम करते हैं तो वस्तुतः व्यवहार में उस तरह से नहीं, हमारा जो व्यवहार है जिस प्रकार से चलता है उस व्यवहार में अगर आप देखिएगा तो आगमन और निगमन दोनों मिले हुए चलते हैं, और इस चीज को हमारे जो उदाहरण है उन उदाहरणों के माध्यम से उन उदाहरणों में देखा जा सकता है कि वो एक एक से लेते हुए फिर एक साम विशेष को लेते हुए फिर सामान्य और फिर विशेष तक ये हमारा क्रम होता है अनुमान का, यानी कि सामान्य से विशेष की तरफ जो निगमन है केवल उतना ही नहीं, और विशेष से सामान्य की तरफ जो आगमन है केवल उतना ही नहीं, बल्कि स्थिति ये दोनों को मिल करके दोनों को साथ रखते हुए एक व्यवस्था चलती है। और पश्चिम में बर्ट्रैंड रसेल ने कुछ इस प्रकार के विचार 20वीं शताब्दी में किए, उन पर भी मैं नहीं जाऊंगा, उस प्रसंग पर भी नहीं जाऊंगा, क्योंकि वो भी हमारे विवेचन से थोड़ा सा ही जुड़ रहा है, उतना ज्यादा नहीं। तो मैं ये कह रहा था कि यहाँ पर जो वैशेषिक परंपरा है, वैशेषिक परंपरा की जो पदार्थ व्यवस्था थी उस पदार्थ व्यवस्था को स्वीकार कर लिया गया, और न्यायिकों की जो प्रमाण व्यवस्था थी उस प्रमाण व्यवस्था को स्वीकार कर लिया गया, क्योंकि न्यायिकों ने चार प्रमाणों को स्वीकार किया, प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान और शब्द, ये चार प्रमाण। यद्यपि वैशेषिकों ने उपमान और शब्द को अलग प्रमाण के रूप में नहीं माना, और उन्होंने यह दावा किया कि शब्द और उपमान का अंतर्भाव अनुमान में हो जाता है, परंतु उनका किस प्रकार से अंतर्भाव अनुमान में होगा ये व्यवस्थित तरीके से और संतोषजनक तरीके से कहीं पर भी प्रतिपादित नहीं किया, प्रतिपादित अवश्य किया गया लेकिन वो व्यवस्थित उतना नहीं है और उतना संतोषजनक नहीं है, क्योंकि जिस प्रकार से अनुमान को वहां पर प्रस्तुत किया जाता है शब्द प्रमाण के स्थल में, या जिस प्रकार से अनुमान को प्रस्तुत किया जाता उपमान प्रमाण के स्थल में, उन जगहों पर उपमान अनुमान प्रमाण के द्वारा कार्य हो पाना बड़ा कठिन दिखाई पड़ता है। तो इसलिए हुआ ये कि उदयनाचार्य के बाद की जो परंपरा आई, जो उसके बाद के जो विचारक आए, उन विचारकों ने इन दोनों को ही साथ साथ लेना शुरू कर दिया। इसीलिए जब आप पढ़ते हैं कारिकावली, न्याय सिद्धांत मुक्तावली इत्यादि ग्रंथ पढ़ते हैं तो वहां पर यह कहा गया है कि एते च पदार्थाः वैशेषिके प्रसिद्धाः नैयायिकानाम् अविरुद्धाः, ये जो पदार्थ हैं वो वैशेषिक परंपरा में, वैशेषिक संप्रदाय में प्रसिद्ध हैं, परंतु नैयायिकों के लिए भी वे विरुद्ध नहीं, नैयायिकों के लिए विरुद्ध नहीं माने नैयायिकों को भी उनको स्वीकार करने में कोई प्रॉब्लम नहीं,
उदाहरण के तौर पे जैसे कि नव्य न्याय के प्रवर्तक गंगेशोपाध्याय, शक्ति और सादृश्य को अलग पदार्थ मानना चाहिए या नहीं मानना चाहिए, इस पर विचार कर। अब शक्ति और सादृश्य को अलग पदार्थ मानना चाहिए या नहीं मानना चाहिए, यह विचार न्याय के फ्रेमवर्क में नहीं बन सकता। क्यों नहीं बन सकता? क्योंकि न्याय का जो फ्रेमवर्क है उस फ्रेमवर्क में फिक्स्ड है। फिक्स्ड का मतलब यह है कि चार प्रमाण यहां तक तो बात ठीक है, और जो 12 प्रमेय बताए गए हैं वो भी एकदम फिक्स्ड हैं। उन प्रमेयों को भी और अधिक बढ़ाया नहीं जा सकता, क्योंकि वो 12 प्रमेय कौन से हैं? वो ऐसे 12 प्रमेय हैं जिन 12 प्रमेयों के माध्यम से उनका तत्व ज्ञान होने से मोक्ष की प्राप्ति होती है और मिथ्या ज्ञान होने से संसार होता है। यानी कि वो भी फिक्स हो गए, वो 12 प्रमेय वही रहेंगे, उससे अतिरिक्त तो नहीं होंगे। जो अन्य प्रमेय होंगे वो प्रमेय इस प्रकार के प्रमेय नहीं होंगे, वो एक्स्ट्रा होंगे, अतिरिक्त तो होंगे, लेकिन उनके मिथ्या ज्ञान से संसार और उनके तत्व ज्ञान से मोक्ष की प्राप्ति नहीं होगी, तो वो भी फिक्स है। उसके बाद के जो तत्व आ रहे हैं, संशय, प्रयोजन, दृष्टांत, सिद्धांत, तो वो भी एक मेथोडोलॉजी के माध्यम से उनकी भी संख्या फिक्स है। तो शक्ति और सादृश्य को अलग पदार्थ के रूप में स्वीकार किया जाना चाहिए या नहीं स्वीकार किया जाना चाहिए, ये जो विचार है, इस विचार को वैशेषिक पदार्थ व्यवस्था के हिसाब से अगर रखा जाए तो वो ज्यादा सही हो सकता है। क्योंकि वैशेषिकों की जो पदार्थ व्यवस्था है उसको आप कह सकते हैं कि उसके लिए अगर हम एक शब्द का प्रयोग करें कि जैसे कि वाटर टाइट कंपार्टमेंट्स होते हैं, जैसे पानी की टंकियां होती हैं, पानी की टंकी जब हम बनाते हैं तो इस तरह से बनाते हैं उसमें कहीं से लीकेज नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर कहीं से भी लीकेज हुआ तो उससे ही सारा पानी बाहर चला जाता है। तो वैशेषिकों की जो पदार्थ व्यवस्था है वो एक तरह से वाटर टाइट कंपार्टमेंट की तरह है। न्यायिकों की जो पदार्थ व्यवस्था थी प्राचीन काल की, वह उस प्रकार की वाटर टाइट कंपार्टमेंट की तरह नहीं थी, क्योंकि उसमें अब प्रमेय इन्हीं को क्यों माना जा रहा है? अगर प्रमा विषय को प्रमेय कहा जाता है तो केवल यही प्रमेय क्यों है 12? आपको उत्तर देना पड़ेगा नहीं, और भी प्रमा विषय हो सकते हैं। तो कौन कौन से और प्रमा विषय हो सकते हैं? कोई लिमिट ही नहीं फिर बताई गई। एक बड़ा मजेदार सा स्टेटमेंट जो है आता है न्याय लीलावती नामक ग्रंथ में। वल्लभाचार्य नामक एक न्यायिक थे, वस्तुतः वो वैशेषिक विद्वान थे। उन्होंने कहा कि हम लोग जो है कोई पदार्थों के संख्या के बारे में एकदम फिक्स्ड हम मानने वाले नहीं है, जितना प्रमाणों के द्वारा पता चलता हम स्वीकार करते हैं। तो अगर प्रमेय के बारे में आप बता रहे हो कि ये 12 ही प्रमेय हैं, प्रमा विषय उतने नहीं है, तो ये कहना तो सही नहीं होगा। तो प्रमा विषय कौन कौन से है वो एक व्यवस्थित होना चाहिए, और उस प्रकार से अगर व्यवस्था को देखा जाए तो वैशेषिकों की जो प्रमाण तत्व मीमांसा है वह तत्व मीमांसा व्यवस्थित है वाटर टाइट कंपार्टमेंट की तरह, और उसमें फिर उससे कम नहीं हो सकता, उससे ज्यादा नहीं हो सकता। उन्होंने ये दावा किया वैशेषिकों ने कि भाई देखो ये 7 ही पदार्थ होंगे, आप इनमें से कोई कम नहीं कर सकते और इनसे फिर कोई ज्यादा भी नहीं कर सकते। तो 7 पदार्थों को स्वीकार करना पड़ेगा, और एक तरह से आप कहोगे कोई भी पदार्थ ले आएंगे तो वो क्या करेंगे, कोई इन्हीं में से किसी में रख देंगे, उसको बताएंगे ये वाला, अच्छा ये गुण है या ये द्रव्य है या ये क्रिया है या ये सामान्य है, इस तरीके से उन्हीं 7 पदार्थों में सब कुछ वो अंतर्भूत है। तो ये 7 पदार्थ, और इसी प्रकार से न्यायिकों की जो प्रमाण मीमांसा है उस प्रमाण मीमांसा के लिए एक खासियत, वो कहते हैं कि भाई देखो ये 4 ही प्रमाण है, 4 प्रमाण से अधिक नहीं हो सकते और 4 प्रमाण से कम भी नहीं किया जा सकता है, क्योंकि 4 प्रमाण से कम करने का प्रयास करोगे तो शब्द को आप किसी में कम नहीं कर सकते, उपमान को भी किसी में कम नहीं कर सकते, अनुमान तो कहीं रिड्यूसिबल है ही नहीं। तो ये जो 4 जो है ना, आप ये कह सकते हो कि दीज 4 आर एक्चुअली बेसिक वेज ऑफ नोइंग। तो ये 4 प्रमुख मुख्य मूलभूत माध्यम है जिनके माध्यम से हम जगत से परिचित होते हैं, वस्तुओं से परिचित होते हैं, और इसके अलावा और कुछ भी नहीं है, इनसे अधिक प्रमाण को नहीं स्वीकार करना है, ये 4 प्रमाण को स्वीकार करना है।
तो ये एक दावा था नैयायिकों का कि चार ही प्रमाण स्वीकार्य हो सकते हैं। इसी प्रकार से वैशेषिकों का भी दावा था कि सात पदार्थ ही स्वीकार किए जा सकते हैं और उसको एक स्वीकृति प्राप्त हुई नव्य न्याय के आविर्भाव के बाद, क्योंकि उस पर गंगेशोपाध्याय ने भी मुहर लगा दी, क्योंकि सात पदार्थों को स्वीकार करना। गंगेशोपाध्याय ने यद्यपि जो ग्रंथ लिखा तत्व चिंतामणि, वह पूरा का पूरा जो महनीय ग्रंथ है तत्व चिंतामणि, वह तत्व चिंतामणि केवल प्रमाण मीमांसा पर केंद्रित है, केवल प्रमाण मीमांसा पर केंद्रित है, माने चार खंड है उसमें, प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान और शब्द। और उसी प्रसंग में कहीं कहीं थोड़े थोड़े कुछ जो है, अब जैसे प्रत्यक्ष खंड है तो प्रत्यक्ष खंड का विवेचन चल रहा है, तो विवेचन के क्रम में चूंकि इंद्रियार्थ सन्निकर्ष उत्पन्न ज्ञानम प्रत्यक्षम कहा गया, इंद्री और अर्थ के सन्निकर्ष से उत्पन्न जो ज्ञान है वो प्रत्यक्ष कहलाता है। इंद्रिय और अर्थ के सन्निकर्ष को छह प्रकार से समझा गया है, तो उसमें एक प्रकार समवाय है, तो समवाय का विवेक। तो इस प्रकार से अलग अलग जगहों पर ये स्थिति बनती है, अलग जगहों पर इस प्रकार से व्यवस्था बनती है कि जब हम देखते हैं तो उनको साथ में लेते हुए हम सारा का सारा विवेचन कर लेते हैं, देख लेते हैं। तो ये जो इन प्रमाणों की व्यवस्था को लेकर के ही उन्होंने सारा विवेचन किया और अंत में जाकर के थोड़ा सा ईश्वर की सत्ता के बारे में उन्होंने अपने अनुमान प्रमाण के बाद प्रतिपादन किया। तो ये जो चार प्रमाण हैं, उन चार प्रमाणों के विवेचन में ही गंगेशोपाध्याय का जो ग्रंथ है तत्व चिंतामणि वो पूर्ण हो जाता है। लेकिन उन्होंने अपने ग्रंथ में ही इसका संकेत पूरा छोड़ दिया कि उनको वैशेषिक तत्व मीमांसा स्वीकार्य है, क्योंकि वो ये विचार करते हैं कि शक्ति और सादृश्य को अलग पदार्थ के रूप में क्यों नहीं स्वीकार किया जा सकता है। और उस प्रसंग में उन्होंने इन पदार्थों के बारे में, द्रव्य के बारे में, गुण के बारे में, कर्म के बारे में विवेचन किया, उसका उसका स्वीकार किया। और अनुमानों का जो प्रयोग करते हैं, प्रतिपादन जो किए हैं, उन जगहों पर भी वो द्रव्य, गुण और कर्म इन सब को ध्यान में रखते हुए ही विवेचन करते हैं। यानी कि जो नैयायिकों की प्रमाण मीमांसा थी वो और एक और बात है जिसको कि संकेत में देख लेना आवश्यक है। उदयनाचार्य जी ने एक जगह पर बहुत व्यवस्थित चिंतन करते हुए इन सात पदार्थों की सिद्धि किस प्रकार से होती है इसके बारे में बताया, और उन्होंने ये बताया कि ये सात पदार्थों को स्वीकार करना ही पड़ेगा। तो ये सात पदार्थों को स्वीकार करना ही पड़ेगा, तो आप ये समझ सकते हैं कि उदयनाचार्य जो है वो ये न्याय और वैशेषिक को एक साथ ले आने वाले आचार्य, और उसी प्रकार के आचार्य गंगेशोपाध्याय भी थे जिन्होंने इसको साथ में स्वीकार किया, उसको साथ में लेकर के चले। तो बाद में जो भी चिंतक आए, उन चिंतकों ने गंगेशोपाध्याय के द्वारा ये जो मार्ग प्रदर्शित था उस प्रदर्शित मार्ग का अनुसरण करते हुए आगे बढ़े, और उसने फिर आगे वो परिष्कार, क्योंकि ये जो परंपराएं हैं उन परंपराओं के साथ एक बड़ी महत्वपूर्ण बात होती है कि परंपराओं में एक परंपरा के अनुयायी जो आचार्य होते हैं वे बहुत सारी चीजों पे परस्पर एक दूसरे से सहमत होते हैं, लेकिन उनमें मतभेद भी हुआ करता है, और वह जो मतभेद होता है वो कहीं गंभीर स्तर पर होता है, कहीं बहुत गहराई पर पहुंच करके मतभेद हुआ करता है। तो इस प्रकार से जो आचार्य गण आते हैं परंपरा में, जो विद्वान आ रहे हैं, नैयायिक जो आ रहे हैं, उन लोगों ने ये सारी की सारी व्यवस्था, सारा का सारा विवेचन इस क्रम से किया हुआ है, इस दृष्टिकोण से किया हुआ। तो ये तो वैशेषिक परंपरा और न्याय परंपरा के एकीकरण की दृष्टि रही कि किस प्रकार से वो एक हो, और किस प्रकार से इन दोनों के एकीकरण को दृष्टिगत रखते हुए ये ग्रंथ लिखा गया। इस ग्रंथ के जो लेखक थे अन्नम भट्ट, बड़े विद्वान थे, आंध्र प्रदेश के रहने वाले थे,
और आंध्र से ये पढ़ने के लिए वाराणसी आ गए और वाराणसी काशी आकर के इतने बड़े विद्वान बने, इतने श्रेष्ठ विद्वान बने। और असल में ये एक बड़ी महत्वपूर्ण बात है कि अच्छा विद्वान, श्रेष्ठ विद्वान वो है जो जटिल से जटिल बातों को भी सरलतम शब्दावली में कहे। तो अन्नम भट्ट काशी में आकर के अध्ययन किए और इतने बड़े विद्वान हुए कि संस्कृत में एक कहावत बन गई, काशी गमन मात्रेण नान्नम भट्टायते द्विजः। कोई ब्राह्मण केवल काशी जाने मात्र से, इसको जाति परक उस तरह से नहीं समझना चाहिए केवल ब्राह्मण के बारे में कहा जा रहा है, क्योंकि ये जो है ब्राह्मण थे अन्नम भट्ट, इसलिए शब्द प्रयोग किया गया कि केवल काशी जाने मात्र से ही कोई ब्राह्मण अन्नम भट्ट नहीं बन जाता। यानी कि अन्नम भट्ट बनने के लिए आपको काशी जाकर के अलग तरह से श्रम भी करना पड़ता है। तो यह भी ये संकेत करता है कि अन्नम भट्ट ने काशी में आकर के अत्यंत श्रम किया। ऐसा नहीं है कि केवल काशी में आ गए तो उसकी वजह से वो विद्वान। तो उन्होंने बहुत सारे ग्रंथ लिखे और बहुत सारे जो ग्रंथ लिखे उनमें कई एक बड़े महत्वपूर्ण ग्रंथ लिखे, उनके बारे में भी संक्षेप में मैं परिचय करता हूँ, आपको बताता हूँ दो चार ग्रंथों के बारे में। एक तो ग्रंथ उन्होंने लिखा कि तत्व चिंतामणि ग्रंथ पर आलोक नाम की एक व्याख्या है पक्षधर मिश्र की, जयदेव मिश्र उनका दूसरा नाम है, उनकी व्याख्या आलोक नाम की व्याख्या, उस पर एक व्याख्या इन्होंने लिखी जिसका नाम है सिद्धांजन। सिद्धांजन का तात्पर्य यह होता है कि सिद्ध अंजन, अंजन होता है जो कि आंख में लगाते हैं। और आप जानते होंगे कि पहले ये माना जाता रहा कि अंजन जो लगाया जाता है वो आंख की दृष्टि को बढ़ाने के लिए लगाया जाता है, वो ऐसा सिद्ध अंजन है जिस सिद्ध अंजन को लगा देने से हमारी दृष्टि बढ़ जाती है। तो उस ग्रंथ को जो उन्होंने व्याख्या लिखी न्याय सिद्धांजन, जो कि उन्होंने तत्व चिंतामणि आलोक के ऊपर लिखी, पूरी तो पूरा तो अभी प्रकाशित नहीं हुआ है, लेकिन हाँ प्रामाण्यवाद पर्यंत वो प्रकाशित जरूर हुआ है राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान से। तो उस वह ग्रंथ एक है जिसमें कि उन्होंने प्रामाण्यवाद पर, जो प्रामाण्यवाद बड़ा महत्वपूर्ण ग्रंथ है, इतना महत्वपूर्ण प्रामाण्यवाद का चिंतन है कि उसके बारे में एक संस्कृत में कहावत है, नमः प्रामाण्यवादाय मत कवित्व अपहारिणे, प्रामाण्यवाद को प्रणाम है जिसने मेरे कवित्व का अपहार कर लिया, कवित्व को चुरा लिया, खत्म कर दिया। यानी कि बहुत ही जटिल ग्रंथ है, तर्क बहुत तर्क युक्त और बहुत ही गंभीर ग्रंथ है प्रामाण्यवाद। माने वस्तुतः गंगेशोपाध्याय के तत्व चिंतामणि नामक ग्रंथ का एक अंश है वो, जिसको हम प्रामाण्यवाद के रूप में जानते हैं। उस पर व्याख्या लिखी है जयदेव मिश्र ने आलोक, और उस आलोक व्याख्या पर एक दूसरी व्याख्या जो लिखी है इन्होंने न्याय सिद्धांजन नाम की व्याख्या। तो वह व्याख्या भी बड़ी महत्वपूर्ण, बहुत ही गंभीर व्याख्या है। निश्चित तौर पे वो व्याख्या तर्क संग्रह जैसी सरल नहीं है। क्यों? क्योंकि वो उसके ऑडियंस दूसरे हैं। किसके लिए वो व्याख्या लिखी गई है? वो बच्चों के लिए लिखी नहीं गई। ये जो ग्रंथ है इसके लिए खुद ही ग्रंथकार ने बताया है कि किसके लिए लिखा है, और वो जो व्याख्या है उस व्याख्या के बारे में आप समझ सकते हैं कि वो बच्चों के लिए नहीं लिखी गई, आचार्यों के लिए, विद्वानों के लिए लिखी गई, इसलिए वो व्याख्या बड़ी गंभीर है, बहुत कठिनता से बोधगम्य होती है। इन्होंने एक वेदांत पर भी बड़ा महत्वपूर्ण ग्रंथ लिखा और वह ग्रंथ भी बहुत महत्वपूर्ण है। मतलब उसको इस रूप में समझना चाहिए कि बहुत ही स्पष्ट शब्दावली में और बहुत ही संक्षिप्त शब्दावली में उन्होंने ग्रंथ लिखा है, ब्रह्मसूत्र वृत्ति। और वो ब्रह्मसूत्रों के ऊपर एक वृत्ति है जो अद्वैत वेदांतानुसारिणी वृत्ति है, अद्वैत वेदांत का अनुसरण करने वाली वो वृत्ति है। अद्वैत वेदांत को फॉलो करते हुए अद्वैत वेदांत आचार्य शंकर का जो अद्वैत वेदांत है ये 17वीं शताब्दी में पैदा हुए थे, 16वीं शताब्दी में, और 16वीं 17वीं शताब्दी में होकर ये जो है हुए थे। तो 16वीं 17वीं शताब्दी में ये
पैदा हुए थे। एक कॉल बार बार आ रही है, अगर फिर से आएगी तो मैं एक मिनट के लिए गैप दे करके उसको रिसीव करूंगा, क्योंकि कोई इम्पोर्टेंट कॉल हो सकती। तो 16वीं-17वीं शताब्दी में ये जन्म लिए थे और इन्होंने वह जो ब्रह्मसूत्र पर वृत्ति लिखी, वह वृत्ति बड़ी महत्वपूर्ण है। ब्रह्मसूत्र पर वृत्ति मतलब आचार्य शंकर के मतों को माने युक्तिगत आधार प्रदान करने वाली वृत्ति है, और बहुत ही सरल तरीके से, बहुत ही सरल तरीके से उन्होंने बताया, उसको स्पष्ट किया, और उसको बहुत आसानी से पढ़ा जा सकता है और बहुत सरल रीति से बोधगम्य हो सकती है वो वृत्ति। तो आचार्य शंकर की जो वृत्ति है वह वृत्ति अपने आप में बड़ी महत्वपूर्ण है। आचार्य शंकर के भाष्य के अनुसार जो अद्वैत वेदांत का चिंतन है उसके हिसाब से वह वृत्ति उन्होंने लिखी। माने यह एक चीज ये भी बताती है कि अन्नम भट्ट केवल न्याय के विद्वान नहीं थे, नवीन न्याय के ही विद्वान रहे हो ऐसा नहीं है, बल्कि वे वेदांत के भी बड़े विद्वान थे, वेदांत के भी श्रेष्ठ विद्वान थे वो, और वेदांत पर भी उनके वो पारदर्शी विद्वान थे, और उन्होंने वह ग्रंथ लिखा। और न्याय में तो उन्होंने जो ग्रंथ लिखा तर्क संग्रह, वह तर्क संग्रह तो इतना प्रसिद्ध हुआ, माने तर्क संग्रह इतना लोकप्रिय हुआ। लोकप्रिय इसलिए हुआ क्योंकि वो बहुत छोटा सा ग्रंथ है, जिसको आप कह सकते हैं कि गागर में सागर भर दिया गया, बहुत ही छोटा, बहुत स्वल्प ग्रंथ है। और उस स्वल्प ग्रंथ में उन्होंने न्याय की प्रक्रिया को, न्याय के दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए, न्याय के वैशेषिक की जो पदार्थ व्यवस्था है और उसको बताया है, और न्याय की जो प्रमाण मीमांसा है उस प्रमाण मीमांसा को, इन दोनों को बहुत ही बेहतर तरीके से उन्होंने इस ग्रंथ में बताया, बहुत सरल शब्दों में बताया। हम लोग जब बनारस में पढ़ने के लिए पहुंचे थे तो सबसे पहला काम यह किया गया था, करने के लिए हमारे गुरुजनों ने बोला था कि इस ग्रंथ को रट जाओ, क्योंकि रट जाने का तात्पर्य यह है कि आपको एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग, बेसिक चीजें आपको ध्यान में रहेगी, आपको समझ लिया रटा हुआ सूत्र रूप में अगर आपने रटा हुआ। ये एक बड़ी विचित्र सी शैली है संस्कृत की कि सूत्र रूप में चीजों को पहले प्रतिपादित करना और फिर उसके भाष्य के रूप में उसको बताना। तो ये ग्रंथ इतना महत्वपूर्ण ग्रंथ हुआ कि जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले हमारे अध्यक्ष महोदय ने बताया भी कि इस पर तकरीबन 200 व्याख्याएं हैं, तो बहुत सारी व्याख्याएं इस पर लिखी गई, और वो व्याख्याएं जो हैं इतनी महत्वपूर्ण और इतनी गंभीर व्याख्याएं, मतलब उस पर नीलकंठ प्रकाशिका वगैरह इतनी गंभीर व्याख्याएं हैं कि, और बड़ी विस्तृत व्याख्याएं। तो आप अगर एक ही ग्रंथ को टीका प्रतीका उपटीका के क्रम में अगर आप पढ़ दो मूल ग्रंथ के साथ साथ, तो केवल एक ग्रंथ को ही समझ लिया अगर आपने, तो उससे आपको उस दर्शन में आपका बहुत गहरा प्रवेश हो जाता है। तो अभी ये जो कार्यशाला है, उस कार्यशाला में मूल ग्रंथ को मुख्यतया आप पढ़ने वाले हैं, और इस ग्रंथ में इन्होंने इन दोनों चीजों को, वैशेषिक तत्व मीमांसा को और न्याय की प्रमाण मीमांसा को, बहुत गंभीरता से, बहुत युक्त संगत तरीके से प्रतिपादित किया। और इसको प्रतिपादित करने की एक शैली है, उस शैली का अनुसरण करते हुए प्रतिपादित किया। शैली क्या है? वो शैली भी सचमुच में न्याय परंपरा की शैली है। न्याय परंपरा में वात्स्यायन ने इसका उल्लेख सबसे पहली बार किया, उन्होंने बताया कि त्रिविधा चास्य शास्त्र से प्रवृत्ति, इस शास्त्र की प्रवृत्ति तीन प्रकार से है। ये तीन, माने इसको तीन प्रकार से का अभिप्राय है कि देर आर थ्री स्टेप्स, जो है तीन सोपान हैं, जिन तीन सोपानों के माध्यम से यह शास्त्र प्रवृत्त हो रहा है। वो तीन सोपान कौन से हैं? उद्देश्य है, लक्षण है और परीक्षा है। उद्देश्य का तात्पर्य क्या हुआ, इसको ध्यान रखने वाली बात है, इस उद्देश्य को कभी भी आप उद्देश्य मत समझिए। देयर इज अ लॉट ऑफ डिफरेंस बिटवीन उद्देश्य एंड उद्देश्य। उद्देश्य का तात्पर्य होता है लक्ष्य, गोल। आपका उद्देश्य क्या है? व्हाट इज योर गोल, व्हाट इज योर एम? तो उद्देश्य का तात्पर्य होता है, माने उसका प्रयोजन आप कह लो,
उद्देश्य एक पारिभाषिक शब्द है और उद्देश्य का तात्पर्य होता है कि नाम मात्रेण वस्तु संकीर्तनम, नाम लेकर के वस्तुओं का संकीर्तन कर देना, नाम लेकर के वस्तुओं के बारे में प्रतिपादन कर देना। तो जब नाम लेकर के वस्तुओं का प्रतिपादन कर दिया तो ये उद्देश्य हो गया। उदाहरण के रूप में जैसे कि हमारी कक्षा में अगर 10 विद्यार्थी हैं तो 10 विद्यार्थियों का मैंने नाम ले लिया तो ये हो गया उद्देश्य। या अगर हमको हमने बताया 7 पदार्थ हैं, द्रव्य गुण कर्म सामान्य विशेष समवाय अभाव, ये 7 पदार्थ, तो ये उद्देश्य हो गया। माने हमने केवल नाम ले लिया, नाम लेने के अलावा और हमने कुछ नहीं किया, तो जो नाम लेने के अलावा हमने और कुछ नहीं किया तो उसको कहते हैं उद्देश्य। तो यह उद्देश्य हुआ और उद्देश्य के बाद क्रम आता है लक्षण का। लक्षण का तात्पर्य यह है कि लक्षण किसको कहते हैं, असाधारण धर्मो लक्षण, जो असाधारण धर्म होता है उसको लक्षण कहते हैं, असाधारण धर्म। और असाधारण धर्म का तात्पर्य यह हुआ कि वो ऐसा धर्म होना चाहिए कि जो वस्तुतः असाधारण धर्म का तात्पर्य है कि वो व्यावर्तक धर्म होना चाहिए, व्यावर्तन करने वाला होना चाहिए। माने ऐसा धर्म आप बताइए कि जिसका आप लक्षण कर रहे हो उसको बाकी से वो व्यावृत्त कर सके, बाकी से उसको अलग कर सके। अगर वो अलग नहीं कर सक रहा है बाकी से तो वो लक्षण नहीं हो सकता। इसीलिए लक्षण होने के लिए ऐसा धर्म चाहिए जो कि असाधारण धर्म होना चाहिए। असाधारण धर्म नाम व्यावर्तक धर्म, जो उसको व्यावृत्त कर सके दूसरों से। अगर वो व्यावृत्त नहीं कर सकता है तो लक्षण नहीं हो सकता। उदाहरण के रूप में आप देखो कि अगर हम गाय की परिभाषा, गाय का लक्षण करें, तो गाय का लक्षण, असल में लक्षण के लिए दो उद्देश्य है। लक्षण क्यों किया जाता है, दो उद्देश्य है उसके, यहां पर ध्यान दीजिए, उद्देश्य दो उद्देश्य हैं। एक तो उद्देश्य है व्यावृत्ति करना और दूसरा उद्देश्य होता है व्यवहार करना। इसीलिए कहते हैं व्यावृत्ति व्यवहारो वा लक्षण से प्रयोजनम, व्यावृत्ति कर देना या व्यवहार करना लक्षण का प्रयोजन होता है। तो व्यावृत्ति करते हैं, कई जगहों पर व्यावृत्ति भी करते हैं व्यवहार भी करते हैं, कई सारे जगहों पर व्यावृत्ति नहीं करते केवल व्यवहार करते हैं, इसीलिए वाकार दिया गया। तो कहीं पर केवल व्यावृत्ति करते हैं, कहीं पर व्यवहार भी करते हैं और कई सारे जगहों पर दोनों करते हैं। माने सामान्यतः तो देखिए आप कि इस तरह के मिलते हैं, कई एक ऐसे हैं जो केवल व्यवहार के लिए होते हैं और बाकी होते हैं जहां पर व्यवहार और व्यावृत्ति दोनों। तो व्यावृत्ति और व्यवहार ये लक्षण के प्रयोजन। जैसे कि अभी मैंने बताया थोड़ी देर पहले, प्रमेय किसको कहते हैं, प्रमेय किसको कहा जाता है, प्रमा विषयम प्रमेयम, प्रमा का जो विषय है उसको प्रमेय कहते हैं। तो प्रमा का जो विषय है उसको जब प्रमेय कहते हैं बताया गया, तो ये किसी से व्यावृत्ति नहीं करा सकता, क्योंकि गौतम मिश्र ने हाथ उठाया, क्या बात है, कुछ पूछना चाहते क्या? हालांकि मुझे लगता है कि अंत में आप लोगों को अगर कुछ प्रश्न होगा तो बाद में हम ले लेंगे, बेहतर रहेगा बीच में लेने की बजाय। तो जैसे कि प्रमेय कहा गया, प्रमेय किसको कहते हैं, तो प्रमेय की परिभाषा दे दी जाती है प्रमा विषयम प्रमेयम, प्रमा का जो विषय है उसको प्रमेय कहते हैं। तो प्रमा का जो विषय होता है उसको प्रमेय कहते हैं, प्रमा विषयम प्रमेयम, ये प्रमेय का लक्षण हो गया। लेकिन ये प्रमेय का लक्षण इसको प्रमेय की किसी दूसरे से व्यावृत्ति नहीं करा सकता, किसी दूसरे से अलग नहीं कर सकता। क्यों अलग नहीं कर सकता, हमारी जो सीमा है वो सीमा सचमुच में ज्ञान की सीमा और शब्द प्रयोग की सीमा, उससे बाहर नहीं जा सकते। तो शब्द प्रयोग की सीमा, ज्ञान की सीमा के जब हम बाहर नहीं जा सकते हैं, तो ऐसी स्थिति में बाहर नहीं जा पाना है तो फिर तो फिर बातें हुई कि हम ये नहीं कह सकते हैं कि कुछ प्रमेय नहीं है। तो जो कुछ भी होगा वो प्रमेय ही होगा, ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता है कि जो कि प्रमेय ना हो, जो कुछ भी अप्रमेय हो।
अप्रमेय कुछ भी स्वीकार नहीं किया जा सकता है। तो न्यायिक कहते हैं कि प्रमेय होना, जब हम प्रमेय की परिभाषा करते हैं तो ये जो परिभाषा होती है वो कभी भी व्यावृत्ति नहीं करती है, बल्कि ये जो परिभाषा होती है यह परिभाषा केवल व्यवहार करती है। ये सिर्फ ये बताती है कि प्रमेय शब्द का प्रयोग हम कहां पर करते हैं, उसके लिए करते हैं जो कि प्रमा का विषय होता है। लेकिन उससे कोई भी व्यावृत्त होगा, कोई उससे अलग होगा, किसी से हम उसको अलग कर ले जाएंगे, ऐसा कतई नहीं। तो जो प्रमेय है ये प्रमा विषय है, ये केवल व्यवहार है। लेकिन दूसरी कुछ एक परिभाषाएं होती हैं जो कि व्यावृत्ति भी कराती है। व्यावृत्ति कराती का तात्पर्य यह हुआ कि दूसरों से अलग कर देना, उनको हम दूसरों से अलग करके समझते हैं। जैसे जैसे बताया जाए कि मनुष्य एक विचारशील प्राणी है, तो मनुष्य एक विचारशील प्राणी है, तो विचारशील प्राणी अगर केवल मनुष्य ही विचारशील प्राणी है तो यह विचारशील होना मनुष्य को बाकी सबसे अलग कर देगा। या जैसे हम कहें कि मनुष्य दो पैर वाला प्राणी, लेकिन ये दो पैर वाला प्राणी अगर हम कहेंगे तो दो पैर वाले तो पक्षी भी होते हैं, तो दो पैर वाले पक्षी भी होते हैं तो ये मनुष्य का व्यावर्तक नहीं होगा, मनुष्य को भिन्न नहीं कर सकेगा। एक बहुत प्रसिद्ध लक्षण दिया जाता है, कहते हैं गाय का लक्षण। गाय किसको कहते हैं? तो उसके लिए कहते हैं गाय वो है जो सासनामान हो, सासनादिमान गौ हो। सासना, सासना एक गले से गाय के चमड़ा लटकता रहता है, वो चमड़ा जो लटकना है वो किसी के दूसरे प्राणी को नहीं लटकता, केवल गाय को ही लटकता है। भैंस को देखोगे तो चमड़ा उसको नहीं लटकता, बाकी जो पशु हैं हिरण को देखोगे तो चमड़ा नहीं लटकता, गाय को देखोगे तो आप वहां पर चमड़ा लटकता हुआ दिखाई पड़ेगा। तो उसको गल कंबल भी कहते हैं संस्कृत, सासना भी कहते हैं। तो सासनादिमान गौ जब हम कहते हैं तो गाय का लक्षण हो जाता है। क्यों? क्योंकि ये जो है ये गाय को बाकी जो हैं उनसे व्यावृत्त कर देता है, गाय को अगो से व्यावृत्त कर देता है, गाय को गोभिन्न से अलग कर देता है, गाय से भिन्न जितनी भी चीजें हैं उनसे गाय को अलग कर देता है। तो इसलिए इसको कहते हैं, इसको कहा जाता है कि यह जो है सचमुच में यह लक्षण बन जाएगा। तो लक्षण ऐसा होना चाहिए जो कि असाधारण धर्म, यानी कि जो व्यावर्तक धर्म हो सकता हो, माने ऐसा धर्म जो हम उसकी सभी में व्याप्त हो रहा हो। तो सामान्य स्थितियों में व्यावर्तक धर्म भी लक्षण होता है, लेकिन अनेक स्थितियां ऐसी होती हैं जहां पर वो व्यावर्तक नहीं होता है, लेकिन असाधारण धर्म फिर भी होता है। इसलिए असाधारण धर्म का ये अभिप्राय बताना कि व्यावर्तक, ये वस्तुतः एक उसका एक स्पष्टीकरण मात्र है, एक एग्जैक्ट अर्थ उसका नहीं। कहते हैं कि जो लक्षण दिया जाता है उस लक्षण में तीन प्रकार के दोष नहीं होने चाहिए। एक तो कहते हैं अव्याप्ति, दूसरा है अतिव्याप्ति, और तीसरा है असंभव। तो ये अव्याप्ति, अतिव्याप्ति और असंभव, ये तीन दोष लक्षण में नहीं होने चाहिए। अव्याप्ति का तात्पर्य है कि जिसका हम लक्षण कर रहे हैं उन सभी में ना जा रहा हो, अतिव्याप्ति का तात्पर्य है कि जिसका लक्षण नहीं किया उसमें भी चला जा रहा हो, असंभव का तात्पर्य यह है कि जिसमें हमने नहीं कहा वहां वो किसी जिसका लक्षण कर रहे हैं उसमें कभी भी जाए ही नहीं। उदाहरण के तौर अगर गाय का लक्षण किया, मनुष्य का लक्षण किया जाए कि मनुष्य जो होते हैं वो काले होते हैं, तो यह जो लक्षण होगा ये अव्याप्त होगा, क्योंकि बहुत सारे मनुष्य ऐसे हैं जो काले नहीं होते, तो काले होना कहना मनुष्य का लक्षण अव्याप्ति दोष से ग्रस्त हो जाएगा, तो अव्याप्ति नहीं होनी चाहिए। अतिव्याप्ति भी नहीं होनी चाहिए, अतिव्याप्ति नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आप कोई ऐसा लक्षण बताते हो जो कि अतिव्याप्त है, जैसे गाय का लक्षण बताते समय किसी ने कहा कि जो सींग वाली है वो गाय है, तो सींग केवल गाय के पास ही होता वैसा नहीं है, भैंस के पास भी सींग होती है, बकरी भी सींग वाली होती है, हिरन भी सींग वाला होता है। हेलो, कुछ प्रश्न होगा तो थोड़ी देर बाद आप पूछ लीजिए, मैं 15 मिनट में अपनी बात पूरी करूंगा।
तो कहना यह है कि जो लक्षण कर रहे हैं उस लक्षण का अभिप्राय है कि वो लक्षण ऐसा होना चाहिए जो कि अव्याप्ति से मुक्त हो, अतिव्याप्ति से मुक्त हो और असंभव दोष से मुक्त हो। मनुष्य का अगर कोई लक्षण कर दे कि सींग वाला मनुष्य होता है तो ये कभी भी मनुष्य में नहीं जाएगा। एक भी मनुष्य ऐसा नहीं जिसको सींग होता हो, यह जो लक्षण है वो असंभव दोष से ग्रस्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से हमको लक्षण के को देखना है। यानी हमने आपको बताया था कि तीन स्टेप में ग्रंथ लिखा जा रहा है, एक तो उद्देश्य है, दूसरा है लक्षण और तीसरा क्या है परीक्षा। परीक्षा का मतलब है एग्जामिनेशन, हम देखते हैं जो लक्षण किया गया है वो लक्षण सही है या नहीं। अगर वो लक्षण सही है तो ठीक, और अगर वो लक्षण सही नहीं है, लक्षण सही नहीं का मतलब क्या हुआ, हमको ये देखना पड़ेगा कि उसमें कहीं कोई अव्याप्ति तो नहीं है, कहीं कोई अतिव्याप्ति तो नहीं है, कहीं कोई असंभव दोष तो नहीं आ रहा है। तो अव्याप्ति, अतिव्याप्ति और असंभव, इन तीनों ही दोषों से मुक्त होना चाहिए, और जब तीनों ही दोषों से मुक्त होगा तभी लक्षण बन सकेगा। अगर इनमें से कोई भी दोष रह रहा है तो वो लक्षण बन नहीं सकेगा। इसलिए लक्षण को तभी सही माना जाएगा जब इन तीनों दोषों से मुक्त हो। প্রফেসর সচ্চিদানন্দ সামন্ত, সরি প্রফেসর সচ্চিদানন্দ জি গট ডিসকানেক্টেড ডিউ টু দি টেকনিক্যাল প্রবলেম অর ইন্টারনেট কানেকশন, উই আর ট্রাইং টু রিচ হিম, প্লিজ ওয়েট, ডোন্ট লিভ। That is on an important call. After his call, you will join. Okay. बीच में एक फोन आने की वजह से डिस्टर्ब हो गया, तो मैं ये कह रहा था कि ये जो ग्रंथ है उस ग्रंथ में इस प्रक्रिया का अवलोकन, प्रक्रिया को स्वीकार किया गया है कि उद्देश्य, लक्षण और परीक्षा इस क्रम में, इस ग्रंथ में आपको प्रतिपादन प्राप्त होगा। और उद्देश्य, लक्षण और परीक्षा के क्रम में ही न्याय परंपरा के सभी ग्रंथों में प्रतिपादन प्राप्त होता है। ये एक और न्याय परंपरा की विशिष्टता है, तो उसको आप देख सकते हैं कि न्याय प्रक्रिया में उद्देश्य, लक्षण और परंपरा, और सचमुच में इसको इस तरह से समझना चाहिए कि ये ग्रंथ के प्रतिपादन की अपनी एक स्टाइल है, एक तरीका है जिस तरीके से ग्रंथ का प्रतिपादन किया जाता है उद्देश्य, लक्षण और परीक्षा के क्रम में। तो इस तरह से यहाँ पर ग्रंथ को प्रतिपादित किया जा रहा है, और आप देखेंगे कि उद्देश्य, लक्षण और परीक्षा के क्रम में यहाँ पर बताया गया।
और इस ग्रंथ का में जो प्रतिपादित किया गया उसको भी मैंने आपको बताया ही, और उसमें के बारे में बहुत सारी चीजें आगामी जो वक्ता लोग हैं वो लोग बताएंगे। मंगलाचरण करके मैं ग्रंथ को अपने व्याख्यान को पूरा करता हूँ, मंगलाचरण का प्रतिपादन करके। इस ग्रंथ का जो मंगलाचरण ग्रंथकार ने किया हुआ है, निधाय हृदय विश्वेशम विधाय गुरु वंदनम बालानाम सुख बोधाय क्रियते तर्क संग्रह। निधाय हृदय विश्वेशम, विश्वेशम विश्वनाथम हृदय मनसी निधाय, विश्वेश को विश्वनाथ को, क्योंकि ये वाराणसी में थे, काशी में थे, और काशी में जो रहता है वो विश्वनाथ का भक्त हो जाता है, तो विश्वनाथ के भक्त थे, तो इन्होंने कहा है कि हृदय में धारण करके विश्वनाथ को, अर्थात विश्वनाथ का स्मरण करके उनको उनको उनका ध्यान करके, विधाय गुरु वंदनम और गुरु की वंदना करके, गुरु वंदनम विधाय गुरु की वंदना करके, बालानाम सुख बोधाय बालकों को सुखपूर्वक बोध हो सके। माने किस लिए ग्रंथ लिखा जा रहा है ये भी बता दिया, क्या पर्पज क्या है ग्रंथ को लिखने का, अपनी विद्वत्ता को दिखाना ग्रंथ का उद्देश्य नहीं है, क्यों, क्योंकि ये उद्देश्य ये है कि बच्चों को सुखपूर्वक समझ में आ जाए, जो न्याय के सिद्धांत हैं वो सिद्धांत प्रमाण मीमांसी और तत्व मीमांसी जो सिद्धांत हैं वे सिद्धांत बालकों को समझ में आ जाए। बालकों को मतलब बालक का तात्पर्य क्या हुआ, व्याख्याकारों ने इसके बारे में बताया कि अधीत व्याकरण काव्य कोश अनधीतम न्याय शास्त्र बालः, बालक वो है यहाँ पर जिसने व्याकरण वगैरह तो पढ़ा हुआ है लेकिन न्याय नहीं पढ़ा हुआ है। माने सिंपल सी बात ये है कि जिसको न्याय का परिचय नहीं है, ये ध्यान देने वाली बात है कि आप किसी भी विषय को कितना भी जानते हो लेकिन कोई भी नया विषय जब आप पढ़ना शुरू करते हैं ना, तो उस चीज को पढ़ने के लिए आप बालक ही रहते हैं, और आपको यू हैव टू बिगिन एज ए चाइल्ड, आपको बच्चे की तरह ही शुरुआत करनी पड़ती है। तो इसलिए जो न्याय शास्त्र नहीं पढ़ा है, अनधीतम न्याय शास्त्र है, वो बालक है। तो अनधीतम न्याय शास्त्र उसको यहाँ पर बालक के रूप में कहा गया। तो जो व्यक्ति, जिस व्यक्ति ने व्याकरण काव्य शास्त्र इत्यादि पढ़ रखा है लेकिन न्याय शास्त्र को नहीं पढ़ रखा है, उसको यहाँ पर बालक के रूप में कहा गया। तो उनको सुख बोधाय, सुख पूर्वक समझाने के लिए, दैट इज वेरी डिफिकल्ट थिंग। आप विद्वानों के बीच में बहुत गंभीर व्याख्यान दे सकते हैं लेकिन आप इस तरह का व्याख्यान दीजिए, इस तरह की बात प्रस्तुत करिए जो बच्चों को सरलतया बोधगम्य हो जाए, ऐसे लोगों को सरलतया बोधगम्य हो जाए जो कि उस विषय से परिचित ही नहीं है, ये डिफिकल्ट टास्क होगा, क्योंकि आपको अपने विषय को इतना सरल करना पड़ता है, इतने सरल शब्दावली में, इतनी सरल प्रक्रिया में बताना पड़ता है जिससे कि वह व्यक्ति समझ सके। तो इसलिए यह जो ग्रंथ है वह ग्रंथ है बालानाम सुख बोधाय है, बालकों को सुखपूर्वक बोध हो सके इसके लिए यह ग्रंथ लिखा जा रहा है। क्रियते तर्क संग्रह, तर्क संग्रह क्रियते, एक यहाँ पे क्रियते शब्द का प्रयोग किया, इसको कर्मवाच्य बोलते हैं। ये कर्मवाच्य जो प्रयोग किया जा रहा है अंग्रेजी में जिसको बोलते हैं पैसिव वॉइस, अंग्रेजी में कोई पैसिव वॉइस का प्रयोग करे तो उसको अच्छा नहीं माना जाता है, वहां पर एक्टिव वॉइस का प्रयोग ज्यादा बेहतर माना जाता है, मानते हैं। लेकिन संस्कृत में स्थिति उल्टी है, यहाँ पर सामान्यतया पैसिव वॉइस का प्रयोग ज्यादा अच्छा माना जाता है। उसके पीछे भी एक बड़ा महत्वपूर्ण सांस्कृतिक कारण है। वो सांस्कृतिक कारण क्या है कि हमारी परंपरा ये बोलती है कि हमको अहम बुद्धि का विलोप करना है, चाहे वो कोई भी परंपरा आप ले लो, भारतीय दर्शनों की, चाहे वो न्याय को ले लो, वैशेषिक ले लो, मीमांसा ले लो, वेदांत ले लो, या आप जो है जैन बौद्ध को ले लो, इन सभी में ये चीज है, इस चीज को ध्यान रखना पड़ता है कि हमको अहम बुद्धि का विलोप करना है।
अहम बुद्धि का विलोप करने माने हमको अपना मैं कर्तृत्व भाव, मैं कर रहा हूं क्योंकि मैं जो कर्तृत्व कर रहा हूं, ये जो भावना है वो अहंकार को जन्म देती है। और जो अहंकार की भावना जब आ जाती है कि मैं कर रहा हूं, तो ऐसी स्थिति में हम सचमुच में हम में दोष बुद्धि है। और इसलिए यहाँ पर जो प्रक्रिया है उसमें कि मैं कर रहा हूं, इस तरीके से न कह के प्रियते किया जा रहा है ये बताया जा रहा है, और इस तरीके से कर्मवाच्य का प्रयोग करते हुए इसको यहाँ पर बताया गया। तर्क संग्रह शब्द इसका नाम रखा है। ये अपने आप में थोड़ा सा कंफ्यूजिंग सा लगता है कि तर्क संग्रह क्यों कहा। इसको व्याख्या करते हुए व्याख्याकारों ने बताया कि तर्क्यन्ते प्रमिति विषयी क्रियन्ते इति तर्काः, यानी पदार्थः जो तर्कित किए जाते हैं माने जो प्रमा के विषय किए जाते हैं। आप पढ़ेंगे इस ग्रंथ को तो आपको प्रमा का विभाग करते समय, ज्ञान का विभाग करते समय वहां पर एक विभाग आएगा जिसमें तर्क जो है उसको अप्रमा के रूप में माना गया है। तर्क जो है वो प्रमा नहीं है, तर्क विपर्य, तर्क आता है, विपर्य आता है और संशय आता है, संशय विपर्य तर्क भी आता है। तो संशय विपर्य और तर्क आते हैं ये अप्रमा है, अयथार्थ अनुभव। तो जब अयथार्थ अनुभव है तो तर्क विषय जो होगा वो प्रमा का विषय कैसे होगा। वस्तुतः यहाँ पर तर्क शब्द अनुमान के लिए प्रयोग किया गया क्योंकि वेद शास्त्रा विरोधी जो अनुमान है, शास्त्रा विरोधी जो अनुमान है उस अनुमान को भी तर्क कहा गया। और इस अर्थ में मनुस्मृति इत्यादि में वेद शास्त्रा विरोधिना यस तर्केण अनुसंधत्ते स धर्मम वेदनेतरः इत्यादि जगहों पर इस प्रकार से तर्क शब्द का प्रयोग वेद शास्त्रा विरोधी अनुमान के लिए प्रयोग किया गया। इसलिए तर्कंते का मतलब है प्रमिति विषयी क्रियंते, अर्थात अनुमिति विषयी क्रियंते। इस प्रकार से लक्षणों के माध्यम से, तो जो लक्षण किए जाते हैं उन लक्षणों के माध्यम, जब अनुमान प्रकरण आप पढ़ेंगे तो वहां पर आपको बताया जाएगा कि लक्षणों के आधार पर किस प्रकार से व्यावृत्ति की जाती है, लक्षणों के आधार पर किस प्रकार से दूसरों से उसका व्यावर्तन किया जाता, अनुमान किया जाता है, इतर भेद का अनुमान, दूसरे से भेद का अनुमान किया जाता है। एक सिंपल उदाहरण, बहुत जटिलता में जाए बिना गए बिना इसको समझने के लिए मैं कहूंगा कि जैसे कि गाय का लक्षण कर दिया गया कि सासनामान गौ, जिसके पास सासना है उसको गाय कहते हैं। तब उस सासना के आधार पर जितनी भी दुनिया की गायें हैं उन सभी गायों को आप बाकी सारे पशुओं से, पक्षियों से, बाकी सारे वस्तुओं से आप अलग कर लेते हैं। तो यह जो अलग करने का कार्य है किस प्रकार से चलता है, अनुमान के माध्यम से। यही है व्यावर्तन का काम, यही है उसके पृथककरण का काम। इसको कहते हैं व्यावर्तन का मतलब होता है पृथककरण, अलग कर लेना। तो हम इसको अलग कर लेते हैं, तो ये जो अलग करने का कार्य है वो अनुमान का कार्य है, और लक्षण के आधार पर उस प्रकार का हम कार्य करते हैं। तो प्रमिति विषयी क्रियन्ते इति तर्काः, और तर्काः माने पदार्थाः, उन पदार्थों का जो संग्रह है, संग्रह किस रूप में, उसी प्रकार से जो अभी मैंने बताया ना आपको कि उद्देश्य लक्षण और परीक्षा के रूप में प्रतिपादन, उसी को कहते हैं संग्रह। और इसीलिए इस ग्रंथ का नाम है तर्क संग्रह। तो एक सामान्य परिचय ग्रंथ का करते हुए और इसके मंगलाचरण के द्वारा इस बात को पूरा करते हुए मैं अपनी बात यहीं पर पूरा करता हूं, और बाकी जो आचार्य, जो विद्वान लोग आएंगे वे आगे के ग्रंथ का प्रतिपादन करेंगे। आप लोगों को अगर कोई प्रश्न वगैरह है तो आप लोग पूछ सकते हैं, मैं यहीं पर विराम देता हूँ। धन्यवाद। थैंक यू प्रोफेसर मिश्रा फॉर दिस एनरिचिंग कीनोट एड्रेस। वन ऑफ द वैल्यूएबल लेसन्स टू टेक फ्रॉम दिस एड्रेस इज वन शुड गो बियॉन्ड टर्मिनोलॉजिकल एस्केपिज्म एंड वर्क टुवर्ड्स सिंप्लीफाइंग द आइडियाज एंड थियोरीज। आई वुड नाउ लाइक टू ओपन द फ्लोर फॉर क्वेश्चन एंड आंसर सेशन।
Thank you, Ujoshita ji. So let us move to the question answer session. I would like to request all the participants present in this webinar, in this workshop, they can ask their question directly to either Ramesh Chandra Sinha ji or either Sachidananda Mishra ji by unmuting themselves. And before asking their question, I would request please give a small introduction about them, then ask their question to our respected guests. Can I ask a question, Anirudh? Why not? Yes, yes. Hello, hello. Yes. My question to Sachidananda sir. Sir, my question is, we know that there are two necessities of lakshana. One is vyavritti, that means differentiate, and one is vyavahara. How can we understand, or how can we signify vyavahara through lakshan, lakshana? Please give an example, suitable example. Okay. I told you that these two are actually goals. What is the purpose of defining? Actually, this is to say, what is the purpose of giving a definition? And the Nayayikas are of this opinion that actually there are two purposes of either of these two purposes, because everywhere these two purposes are not possible. So either of these two purposes is the purpose of the definition. So let us take one example, because you are asking examples to understand the point. So if we take the example of defining cow. So if I define cow, that cow is an animal having galakambal, having a skin, having dewlap. So having dewlap, the animal who is having dewlap is cow. So when one knows this definition, so knowing this definition, the person recognizes the dewlap, and on the ground, the person is capable of differentiating, distinguishing all the cows from all other animals. So this has become vyavrat. Do you understand the point? Because actually, yes, and suppose I say that, see, the person who is wearing a cap is Mohan. So although there are 10 persons available, but you recognize the person that this fellow is Mohan, isn't it? So in the same way here, when I give a definition, on the basis of that definition, we are able to distinguish and differentiate all those things which belong to that category. So this has become this is called vyavritti, distinguishing from others. This is called distinguishing the definendum from others. So this is called vyavritti. Second point is vyavahar. So whenever the person who is wearing the cap is Mohan. So when now I have introduced Mohan to you. Now whenever you are willing to ask the fellow, you will call the person Mohan, isn't it? So this is called a vyavahar. So vyavahar means shabda prayoga, using the words. So on the basis of definition, so we use words. Because we recognize the definition, therefore we are capable of using different words for naming things. And actually we name those things on the basis of definition. For example, here there is a possibility. Some places there is no possibility of distinguishing that from others. Because when you distinguish, you distinguish that from others. But for example, when it is asked, what is prameya? And the definition is given, prama vishayam prameyam. What is the object of prama?
what is the object of Yatharta Anubhava? I am not going to explain this because it will be explained later, because it will take much time. So the object of Yatharta Anubhava is Prameya. So object of Yatharta, everything is object of Yatharta Anubhava. So in that case, what is left outside from which you will distinguish it? So nothing is left. Therefore, there is no possibility of distinguishing it from others, differentiating it from others. Therefore, there is only one purpose. That purpose is vyavahara. This is to say, word uses. Now you know that where we use the term prameya. So what is prama vishaya? That is called a prameya. And similar example can be given. Abhidheya. What is talked about? What is having a name? That is abhidheya. So this is the same everywhere. Is it clear? Thank you, sir. Okay. I can understand. Hello, sir. Good morning. Good morning. Am I audible? Yes, you are audible. Please introduce yourself, then ask your question. Yes. I am Komolika Roy, a PhD scholar from the Department of Philosophy and Comparative Religion of Vishwa Bharati. Okay. I have a question to Sir Satchidananda Mishra. Sir, you told that Annam Bhatta has authored not only Tarka Sangraha, but also books commentaries on Shankaracharya's Advaita Vedanta. So I wanted to know the name of the commentaries. That is Brahma Sutra Vritti. So actually that is available online. In printed form, that is not available, but it is available as a PDF file. So if you consult me, I can share with you. Oh, okay. Thank you, sir. That is Brahma Sutra Vritti. Okay, I searched just now, but I could not find it online. Okay. Where can I get it? Just now, I am unable to give the web address, but I had downloaded it. I have with my in my computer. Oh, okay. I'll look for it again. Thank you, sir. Thank you very much. Hopefully, it's there on the archive. Okay. And okay. If you don't find, you may consult me. Okay. That is known as Brahma Sutra Vritti. Okay. Brahma Sutra Bhashya. But it is a commentary on Brahma Sutra. But it follows the footsteps of Acharya Shankara. Okay. Sir, if I don't get it through online, how can I contact you? You may get my email address from which website, or you may consult from Aniruddha. You may get my mobile number from Aniruddha. Okay. Thank you very much, sir. I'd be obliged. Thank you. Any questions from participants? If anyone is facing audio problem, you can ask your question by writing your question in the chat box. Or you can ask your question directly to our guest. Okay. We can't see any question in the chat box. So here I conclude this question and answer session. Over to Ajay. I would like to thank all the members from the audience for their active presence during the session. Before closing this eventful program, I would like to welcome. Any feedback link, madam? Hello. Sorry. Any feedback link, madam? Feedback link will be given after the
I mean, feedback link will be given in the 8th day of our workshop, not today. Okay, so please connect with us and okay, sir, continue. Okay, thank you. So before closing this eventful program, I would like to welcome Mr. Subhadip Mukherjee, Assistant Professor in the Department of Philosophy and co-convener of the workshop, to deliver the vote of thanks. Thank you. Thank you, Adushita Deep. Good afternoon to all. It's my pleasure to give the vote of thanks on behalf of the Government General Degree College, Man Bajar 2, and especially from the Department of Philosophy. We know that there are lots of people behind this kind of program, and it may not be possible to reveal all the names in this short time. Still, as a part of formalities, we need to follow the vote of thanks. So in this regard, I would like to offer my sincere thanks to the Almighty God, the creator and the preserver of this world, for his countless blessings. Secondly, I would like to thank the chief person of this workshop, Professor Obhijit Sarkar, officer in charge, Government General Degree College, Man Bajar 2. As a guardian of our institution, he always encourages us. Thank you, sir, for your kind cooperation and encouragement. I would like to thank Indian Council of Philosophical Research, New Delhi, for selecting us and giving us the opportunity to organize such kind of a workshop by providing financial help. We deeply express our deep gratefulness to our chief guest, Professor Ramesh Chandra Sinhaji. Being the chairman of ICPF, we know that you are very busy and you have hectic schedules. Still, you have given your valuable time to us. Your presence has made us very inspired. We are immensely honored, sir. Thank you so much, sir. Our department is humble to express its gratitude to the keynote speaker of this workshop, Professor Satchidananda Mishra ji, Department of Philosophy and Religion, Banaras Hindu University, and Member Secretary of Indian Council Philosophical Research, New Delhi. We are really enriched by your informative and thoughtful keynote address. We are delighted and honored to witness your excellence. Thank you, sir. I would like to thank you, Mr. Aniruddha Chakravarti, head of the Department of Philosophy and convener of this webinar, for his kind cooperation. I applaud your initiative. Thank you, my dear colleague and head. I would like to thank you, Dr. Kollan Chatterjee, IQAC coordinator, assistant professor and head of the Department of English, Government General Degree College, Man Bajar 2, and the organizing secretary of this workshop. We are grateful for his love, support, and guidance. Thank you, Dr. Kollan Chatterjee. I would like to express my heartfelt thanks and gratitude to the host and the organizing committee member of this evening, Assistant Professor, Department of Sociology, Government General Degree College, Ms. Ojasvita Sharma. We are grateful for your sincere cooperation and presence in each of our departmental activities. Thank you, my dear Ojasvita ji. I would like to give a special thanks to our senior brother, Mr. Dev Chakravarti from Vardhaman Web Management, for giving us technical assistance and online streaming help. And at least, but not the least, I thank all the teaching and non-teaching staff of our college and all the participants, college and university students, research scholars, and distinguished faculty members present here. We feel very grateful for your overwhelming response. Thank you all. We will meet you again tomorrow morning at 10. Till then, take care and goodbye. Thank you, sir.